नमस्ते। ये हमारे लिए बहुत प्रसन्नता की बात है, आज हमारे बीच माननीय गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी, हमारे पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष भाजपा के नितिन गडकरी जी और भाजपा के उपनेता लोकसभा में गोपीनाथ मुंडे जी, और आप सब यहां पर हैं। आशीष शेलार जी हैं, फडणवीस साहब हैं, देवेंद्र जी सब यहां पर हैं। विनय जी की जो पुस्तक आज उसका विमोचन होने वाला है, बियॉन्ड अ बिलियन बैलेंस, तो हमारे लिए बहुत आज एक शुभ दिन है और खुशी का दिन है। बस मैंने आपसे पहले भी एक निवेदन रखा था कि मोबाइल फोन्स को कृपया साइलेंट मोड पे कर दीजिए, एंड प्लीज पुट इट ऑफ इफ पॉसिबल सो दैट वी आर नो डिस्टर्बेंस ड्यूरिंग द प्रोग्राम इटसेल्फ। Beyond a Billion Balance is an insightful advocacy on a range of political reforms aimed at making India a resurgent republic. Holding the crisis of purpose in party politics responsible for the weak organizational health of parties, Dr. Sahasrabuddhe has unfolded a link between activism bereft of ideology, representation sans result, and democracy without deliverables. I just like to quote an endorsement by Dr. S.Y. Qureshi, the former Chief Election Commissioner of India, who said, and he has said it at the back of this book, "Electoral reforms have been in the news for years, but the author has argued forcefully for comprehensive political reforms. The fact that he has been training legislators and has given him an extraordinary insight. It's interesting he chose the subject for his PhD, thereby making it a solid work. Describing populism and electoral compulsions as a lethal cocktail, he raises the question whether political parties are the perpetrators or victims of it. He calls for breaking the vicious cycle through reforms and suggests banning all defections, recognizing only pre-poll alliances, a constituency manifesto and internal democracy. A thought-provoking book and a valuable addition to the sparse discourse on the political system in India." Those are very, very encouraging words by Dr. Qureshi about the book. To start this program formally, may I call upon Vinay Sahasrabuddhe ji and Ashish Shelar ji, President of BJP Mumbai, to welcome Narendra Bhai Modi ji, Nitin Gadkari ji, Munde ji, and Devinder ji with some flowers as a formal mark and of appreciation for their presence today. Ashish ji, just a little bit introduction about our publishers. Wisdom Tree is an independent Indian publishing house which believes in creating books that are Indian in essence and global in their appeal. Wisdom Tree's books have a special emphasis on art, culture and ancient wisdom as well as New India. With more than 250 successful titles carefully and steadily built over a period of 12 years, much in the ideology of our chief guest today, which is India First, Wisdom Tree's list features stalwarts like Osho, Pandit Ravi Shankar, Ashok Banker, Professor Anil Gupta, Shashi Tharoor, Karan Thapar, Paul Coelho, Sonal Mansingh, Samdong Rinpoche, Kapila Vatsyayan, Sadhguru Jaggi Vasudev, Swami Chidanand Saraswati and H.Y. Sharda Prasad, among others. Wisdom Tree's books have also been sold across the world and have been translated into a number of languages including Portuguese, Chinese, Russian, Korean, Japanese, Latvian, Bhasha and Bulgarian. It's the first Indian publisher to sell its books on Amazon Kindle and is featured also in the Limca Book of Records for its innovative publishing and marketing. I'll request Shobhit Aryaji, the founder and publisher of Wisdom Tree, to kindly share a few words on this occasion.
Nitin Gadkari, Sri Gopinath Munde, Dr. Vinay Sahasrabudi, Sri Devendra Fadnavis, Sri Ashish Shala, Dr. Nalin Kohli, distinguished guests and friends. Let me begin by saying that although Dr. Vinay Sahasrabudi, in his very engaging book, stands against the spirit of populism, I think we in Indian publishing would like to differ. The BJP has given so many best-selling books to Indian publishing, more than any other party, that I think everyone associated with Indian book business should always vote for BJP. Not just books written by BJP leaders, in fact, books written on BJP leaders have done exceptionally well. In fact, right now we have two unauthorized biographies on Modi ji, which are burning the bestsellers charts, as we say in Indian publishing. Talking about bestsellers and Modi ji, I think there would be another exceptional project if we were to put together his speeches about his amazing vision for India into a book. In fact, I believe that his speeches and his vision for India should actually be published in every Indian language and should be made approachable and affordable. Coming back to populism and the other factor of electoral compulsion that Vinayji evocatively describes in his book, I would like to say that we do understand that literature is neither a matter of populism nor of electoral compulsion, but actually a matter of ideology for BJP. और हम सबको पूर्ण विश्वास है, मुझे विश्वास है आप सबको, आप सब भी मानेंगे इस बात को कि साहित्य, संस्कृति और संस्कार का संबंध भारतीय जनता पार्टी से सदा बना रहेगा। On that note, I'd like to thank each one of you for being here. Have an enlightening evening. I'm sure it's going to be enlightening with such celebrated leaders, including Mr. Modi here. Thank you very much. Thank you, Shobhaji. Sometimes it's very strange that we need to do introductions of the people we know so well. But nevertheless, it's important also to introduce that and the amount of work behind the people we are going to introduce over the years, the work they have done. So I'd like to take the pleasure of first introducing a little bit about Dr. Vinay Sahasrabudi, the author of this book, Beyond a Billion Ballots. Vinayji is an activist researcher, and for the last 25 years, for those of you who might not be aware, he has been heading South Asia's only training and research academy for elected representatives and voluntary social workers, the Rambao Malki Prabodhini, or RMP as we call it in Mumbai. As a student activist, he has offered satyagraha and was also jailed for a period during the 1975 emergency. He was also the member of the Senate and Management Council of the University of Mumbai for several years. For over a decade, he has been the charge and has contributed a lot to the training efforts of the BJP as the convener of the National Training Cell. मुझे थोड़ा सा सौभाग्य मिला है विनय जी के साथ काम करने का, तो आई समटाइम्स थिंक कि यदि विनय जी अगर राजनीति में नहीं होते तो जरूर एक टीचर होते किसी संस्था में या किसी कॉलेज में, क्योंकि विनय जी सरस्वती के पुजारी हैं. ही रियली फोकसेस ऑन नॉलेज, एंड दूसरी बात है बहुत शालीनता और विनम्रता से हमेशा सुझाव देंगे इम्प्रूवमेंट के लिए. अगर आपको बुरा ऐसा ना लगे तो ऐसा क्यों ना किया जाए, और ये मैं आप पर इम्पोज नहीं कर रहा हूं. दैट इज विनय जी टिपिकल कैरेक्टरिस्टिक. It's a great pleasure for me to personally request Vinayji to come and share with us what was his motivation behind writing this book, and more importantly, what we should expect from it when we read it. Vinayji. Bharatatlya kotyavadhi lokancha aashecha kendra bindu tharlele aapne sagyanche लोकप्रिय नेते, गुजरातचे मुख्यमंत्री आणि भारतीय जनता पार्टीच्या राष्ट्रीय निवडणूक प्रचार समितीचे अध्यक्ष माननीय नरेंद्रभाई मोदी, भारतीय जनता पार्टीचे माजी राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय नितीनजी गडकरी, रामभाऊ म्हाळगी प्रबोधिनीचे अध्यक्ष आणि भारतीय जनता पार्टीचे लोकसभेतील उपनेते माननीय गोपीनाथजी मुंडे,
माननीय देवेंद्र फडणवीस, माझे मित्र आशीष शेलार, प्रकाशक शोभित आर्य आणि या कार्यक्रमाचं सूत्र संचालन करण्यासाठी खास दिल्लीहून आलेले नलीन कोहली आणि समोर बसलेले आपण सर्व मान्यवर बंधू आणि भगिनींनो, भाषणाच्या अगदी सुरुवातीलाच मी आपल्या सगळ्यांचं अतिशय मनापासून स्वागत करतो. आपण सगळेजण खूप मोठी माणसं आहात आणि एका लहान कार्यकर्त्याच्या पुस्तक प्रकाशनाच्या एका कार्यक्रमाला आपण वेळ काढून आलात. मी आपल्याविषयी कृतज्ञ आहे. माननीय नरेंद्रभाई मोदी यांची व्यस्तता आता वाढली आहे, त्यांच्या शिरावरती आता राष्ट्रीय जबाबदारी आहे, पण ते मूलतः एक कार्यकर्ते आहेत आणि त्यामुळे कार्यकर्त्याची विनंती त्यांनी मान्य केली आणि माझ्यासारख्याचा त्यांनी सन्मान केला. माननीय नितीनजी आणि माननीय गोपीनाथजी या दोघांच्या बरोबर वेगवेगळ्या पद्धतीने काम करण्याची संधी मला मिळाली. त्यांची आपुलकी, त्यांचा स्नेह मला नेहमी लाभला. गोपीनाथजी, आम्ही तुमचा उल्लेख केला की रामभाऊ म्हाळगे प्रबोधिनीचे अध्यक्ष, तर कोणीतरी मला म्हणालं की ते तर लोकसभेचे उपनेते आहेत भारतीय, तो तुम्ही उल्लेख का नाही केला? तर मी म्हटलं की ते आधी प्रबोधिनीचे अध्यक्ष झालेत आणि मग तिकडे गेलेत आणि माझी माहिती अशी की त्यामुळेच तुम्ही उपनेते झालेला आहात. भाई और बहनों, आज 27 जून है और कल 26 जून आपातकाल का स्मृति दिवस है, स्मृति दिवस था. और हम में से अधिकांश लोग जानते हैं कि आपातकाल क्या था और किस तरीके से तानाशाही थोपी गई थी. और पूरे देश को अटल जी कहा करते थे, मुझे अभी भी उनके शब्दों का स्मरण है, कि सारे देश को उन्होंने एक जेल में बंद कर दिया था. शिवाजी पार्क पर अटल जी ने कहा था कि हर पेड़ के पीछे श्रीमती गांधी को साजिश नजर आती थी. ऐसे दिन थे. हम में से कईयों ने संघर्ष किया, आपातकाल से देश मुक्त होगा, पुनः लोकतंत्र की पुनर्स्थापना हुई. और आज उसी लोकतंत्र के बारे में एक किताब का विमोचन यहां हो रहा है. इन माई ब्रीफ रिमार्क्स आई एम गोइंग टू कन्फाइन बेसिकली टू 3 points. वॉट प्रॉम्प्टेड मी टू राइट दिस बुक, वॉट आर द मेन इश्यूज दैट आई हैव ट्राइड टू डिस्कस, and thirdly, why such a grand function in the presence of a person no less than Shri Narendra Modi ji. As all of you are aware, I was and I am working with the Rambhav Mahalgi Prabodhini and handling the training department of the party as well for some years. While working with Prabodhini, the exposure that I could get, and I must tell you that we are offering training not only to the BJP workers, of course, we belong to, in a way, the BJP Parivar, but many other parties also send their representatives for training to Prabodhini. Shiva Sena, Maharashtra Nav Nirman Sena, at times even Nationalist Congress Party, PWP, we had the opportunity of offering training to them. While doing so, I developed an insight about the training and the process of man-making or Karyakarta Nirman within the political sphere. I realize that training is important, but unfortunately not sufficient. What training teaches, the compulsions of electoral politics make him or her forget. ये जो स्थिति है, ये जो विडंबना है कि हम राजनीति में एक तरीके से इस तरीके का जो प्रयास कर रहे हैं एक पद्धति से, उसकी कुछ मर्यादाएं ध्यान में आती है. और उसका एक महत्वपूर्ण कारण है कि द सिस्टम इज द ग्रेट लेवलर. और इसके कारण ध्यान में यह आता है कि दुनिया में हर जगह जनतंत्र के सम्मुख चुनौतियां निर्माण हो रही है. 25 years before in Tiananmen Square, there was unrest, there was expression, there was outburst of popular feelings. So we thought perhaps in autocratic regimes this may happen. But today, when we look back the history of last 2 years, what started at Tiananmen, from Tahrir Square in Egypt, to Taksim in Istanbul in Turkey, to now in Brazil. जहां जहां जनतांत्रिक देश है, वहां पर भी लोगों के अंदर की जो खलबली है वो उभर कर सामने आ रही है. एंड दैट अंडरस्कोर्स द लिमिटेशंस ऑफ डेमोक्रेटिक गवर्नेंस. द पॉपुलैरिटी ऑफ डेमोक्रेसी, द एक्सेप्टेबिलिटी ऑफ डेमोक्रेसी इज इंक्रीजिंग बाय द डे, बट द लिमिटेशंस ऑफ डेमोक्रेसी आर ऑल्सो कमिंग टू द फोर. लोगों को लगता है कि ये जनतंत्र जो है आपका, मेरी कटोरी में कुछ परोसता ही नहीं, इट इज नॉट डिलीवरिंग. और ये जो भाव है वो लोग कभी जंतर मंतर पे, कहीं वहां ताक्सिम में, कहीं तहरीर स्क्वायर पे,
उभर कर, अब आजकल युवाओं में वो एक फ्लैश मॉब नाम का एक प्रकार आया है. व्हाट इज दिस फ्लैश मॉब? दिस अगेन इज द पॉपुलर एक्सप्रेशन ऑफ अनरेस्ट विच इज विद इन. देर इज अ टर्बुलेंस विद इन और हमें इसको पहचानना होगा. देर इज अ मैसेज. मैसेज क्या है? मेरे जैसे कार्यकर्ता को लगता है कि लोकतांत्रिक राजनीतिक व्यवस्था काफी हद तक एक चक्र में फंसी हुई है. चुनाव के लिए राजनीति और राजनीति के लिए चुनाव, इस चक्र में से जब तक हम बाहर नहीं आएंगे मुझे लगता है कि राष्ट्रहित का, राष्ट्रनीति का विचार करना कठिन होता जाएगा. और इसलिए कई बार मेरे ध्यान में आता है कि लोग इस घिसी पीटी राजनीति से और जो राजनीति और जो लोकतंत्र उनकी रोजमर्रा की जिंदगी और बेहतर बनाने की दृष्टि से विफल रहता आया है उससे उब गए हैं. ऐसी स्थिति में स्वाभाविक रूप में लोग आशा की नजरों से हमारी तरफ देख रहे हैं, पार्टी के रूप में नरेंद्र मोदी जी की तरफ देख रहे हैं एक नेता के रूप में. मुझे लगा कि इसका एक विश्लेषण अगर मैं रखूं और जो रिफॉर्म्स की जरूरत हम मानते हैं, जो रिफॉर्म्स हमारी चुनाव प्रक्रिया में होने की जरूरत है, जो रिफॉर्म्स हमारी जनतांत्रिक व्यवस्था में होने की जरूरत है, जो रिफॉर्म्स जिस तरीके से हम राजनीतिक दलों को चलाते हैं उसमें भी होने की जरूरत है, उस पर कुछ मैं अध्ययन करूं. संयोग ऐसा रहा कि मुझे अध्ययन का अवसर मिला. मुंबई यूनिवर्सिटी में डॉक्टर मनीषा टिकेकर जी के मार्गदर्शन में मैंने अपना रिसर्च पूरा किया और आज शोभित आर्य जैसे प्रकाशक हमें प्राप्त हुए जिसके कारण वो किताब के रूप में बियॉन्ड बिलियन बैलेट्स आपके सम्मुख आ रहा है. देयर इज अ रीजन व्हाई बोथ माय पब्लिशर एंड माय सेल्फ वांटेड द लॉन्च ऑफ दिस बुक इन सच ए ग्रैंड फंक्शन एंड दैट टू इन द प्रेजेंस ऑफ सम ऑफ द लीडिंग लाइट्स ऑफ द कंटेम्पररी पॉलिटिक्स बिकॉज वी वॉन्ट दीज इश्यूज टू बी डिबेटेड टू बी डिस्कस. द पब्लिक डिस्कोर्स इन इंडिया नीड टू डिस्कस रिफॉर्म्स. व्हेन इट कम्स टू ट्रांसफॉर्मेशन the huge mass of members of aspirational india today rightly considers narendra bhai modi as the harbinger of change. This is because here is a politician with a difference. narendra bhai aayenge to itni bheed jama hogi, iska aakarshan to tha hi, mujhe kehne mein koi sankoch nahi hai, magar bawajood iske unhone jis tarike se janatantra ko amal mein laya hai uski taraf main aapka dhyan aakarshan karna chahunga. There have been several debates about whether we can make voting mandatory or not. But here is a chief minister who decided that voting needs to be mandatory at the local self-government level and he brought a legislation to that effect. This is not a small thing. जनतंत्र के बारे में एक सोच होना और उसको एक कानून का जामा पहनाने की दृष्टि से काम करना ये कोई साधारण बात नहीं है. ये शायद भारत के जनतंत्र के इतिहास में पहला अवसर होगा कि ऐसा प्रयास हो रहा है. दूसरी बात यह थी कि उन्होंने हर समय, उनके कई सरकारी कार्यक्रमों की सफलता की चर्चा काफी होती रही, बट ही हैज बीन टेलिंग इन नो अनसर्टेन टर्म्स दैट द सीक्रेट ऑफ हिज गुड गवर्नेंस लाइज इन पब्लिक पार्टिसिपेशन. जन सहभागिता पर जो वो बल दे रहे हैं और जन सहभागिता जनतंत्र का दूसरा नाम है. और इसी दृष्टि से भी मुझे लगा कि नरेंद्र भाई अगर इस विषय पर कुछ कहते हैं तो वो सबसे उचित होगा, समसामायिक होगा. तीसरी बात, हियर इज ए पर्सन हु हैज द करेज ऑफ कन्विक्शन टू थिंक आउट ऑफ द बॉक्स. अनफॉर्चुनेटली इन आर पॉलिटिक्स टुडे राजनीतिक पुनर्वास नाम की एक चीज ऐसी आ जाती है कि कई बार पुनर्वास के लिए हम सरकारों में रहने वाले लोग महामंडलों का और बाकी सारे जो सरकारी पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन होते हैं उनका उपयोग करते हैं. नरेंद्र भाई ने राजनीतिक नेताओं के लिए कुछ जगह जरूर दी होगी मगर जो विशेषज्ञ है और जो ऐसे सरकारी सफल अधिकारी है उनको भी पब्लिक सेक्टर में कुछ न कुछ जगह दी. तो जब मैंने ये सुना तब मेरे अपने रिसर्च के बारे में जब मैं लोगों को मिल रहा था वो याद आया. मैं कई लोगों को मिला, केवल बीजेपी वालों को नहीं. मैंने वसंत साठे जी का इंटरव्यू किया, शिवराज पाटिल जी का इंटरव्यू किया, एक भारत के बहुत बड़े न्यायविद और सर्वोदयी नेता है उनको इंटरव्यू किया. सर्वोदय नेताजी ने मुझे कहा कि देखो एक जमाने में जो क्राइसिस ऑफ पर्पस की बात मैं कर रहा हूं ना पॉलिटिक्स में, तो बोले स्वाधीनता के तुरंत पश्चात तो वायुमंडल ये था कि कांग्रेस में, और मैं किसकी आलोचना करने के लिए शब्द प्रयोग नहीं कर रहा हूं, जो कहा उन्होंने वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं. उस समय एक कविता कहा करते थे, क्या कविता थी कि चुने तो मिनिस्टर, गिरे तो गवर्नर, नहीं तो वाइस चांसलर, कुछ नहीं तो सर्वोदय है ही.
मतलब सर्वोदय में बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं, मैं उस आंदोलन के प्रति पूरे सम्मान के साथ ये कह रहा हूं कि इस तरीके की विडंबना हुई थी जिसके कारण ये क्राइसिस ऑफ पर्पस और अधिक आर्टिकुलेट होता गया। इन सारे विषयों की चर्चा करते समय मुझे लगा कि जिन्होंने अपने प्रयोगशील शासकता के कारण एक विभिन्न प्रयोग करते करते गवर्नेंस को और अधिक ठीक करने की जिन्होंने कोशिश की है, उन्होंने एक शब्दावली का उपयोग किया है कि पीपल ओरिएंटेड गुड गवर्नेंस, पीपल ओरिएंटेड पार्टिसिपेटिव गुड गवर्नेंस, P2G2 वो कहते आए हैं। तो ऐसे व्यक्ति का हमें मार्गदर्शन प्राप्त होना उचित होगा और इसलिए हमने नरेंद्र भाई को कहा और इतनी व्यस्तता के बावजूद मुझ जैसे कार्यकर्ता की विनती उन्होंने स्वीकार की और वो आज आए, मैं बहुत कृतज्ञ हूं। लास्टली आई मस्ट एक्सप्रेस माई सिंसियर थैंक्स टू the entire Bharatiya Janata Party where I have so many friends and who have always been very encouraging and also the Rambhau Mahargi Prabodhini, particularly my friend and colleague for last 20 years, Ravindra Sathe, my publisher, Shobhit Arya of the Wisdom Tree, Devendra Fadanvis ji, Ashish ji, Raj Purohit, Vinod Tavde ji, saamne baithe, unhone mujhe kaha ki is hall mein karna chahiye, itna shandar karyakram bhi unki kalpana thi। ऐसे सब लोगों ने मदद की हमें, अतुल शाह जी ने एक डिपार्टमेंट संभाला, सभी ने इतनी कोशिश की, इतनी मेहनत की करके ये कार्यक्रम सफल हो रहा है, मैं उनके प्रति कृतज्ञ हूं। बिफोर आई क्लोज, मैंने ये किताब उस आम कार्यकर्ता को समर्पित की है जो विचारधारा से खुद को जोड़कर राजनीति में काम कर रहा है। आई हैव सेड और आज जब जनतंत्र के बारे में इमरजेंसी के स्मृति दिवस के अवसर पर एक दृष्टि से हम चिंतन कर रहे हैं तो मुझे स्मरण होता है श्री वसंतराव भागवत जी का, श्री भावराव अत्रे का, श्रीमती सुमति ताई सुकलीकर का, गोपालराव माने, गोपीनाथ जी जानते हैं, सब लोग जानते हैं, ऐसे कार्यकर्ता थे इमरजेंसी में हमारे साथ जेल में थे जो उस जमाने में, ये 70s की बात मैं कर रहा हूं, ही वॉज वर्किंग फॉर द रिहैबिलिटेशन ऑफ द कमर्शियल सेक्स वर्कर्स वीमेन इन कोल्हापुर, नॉट ए स्मॉल थिंग। ऐसे कईयों ने अपनी जान दी, अपने परिश्रम दिए, अपनी ताकत लगाई, इसलिए आज भारतीय जनता पार्टी यहां पर है। उन सभी कार्यकर्ताओं की स्मृति के प्रति नमन करता हुआ, जिसमें गुजरात के वसंतराव गजेंद्र गढ़कर जैसे कई लोग हैं जिनका वर्णन भगवद गीता में जैसे कहा है ना कि अनपेक्ष और शुचिर दक्ष, ऐसे कार्यकर्ताओं की ये जो मालिका इस पार्टी को उपलब्ध हो पाई, उनके प्रति नमन करता हुआ और आप सबके प्रति कृतज्ञता व्यक्त करता हुआ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। बहुत धन्यवाद। धन्यवाद विनी जी। बस आपकी जानकारी के लिए द बुक विल ऑल्सो बी अवेलेबल एट अ काउंटर आउटसाइड एट अ हाईली डिस्काउंटेड प्राइस। मुझे लगता है सीरियस बुक है, फॉर दोज ऑफ यू हु वुड लाइक टू रीड मोर अबाउट इट द पब्लिशर हैज मेड इट अवेलेबल एंड इट विल ऑल्सो बी अवेलेबल ऑन फ्लिपकार्ट एंड ऑल द लीडिंग बुक स्टोर्स। आई जस्ट वॉन्ट टू कोट अनदर एंडोर्समेंट फ्रॉम द बुक बाय रिस्पेक्टेड एल के अडवाणी जी, फॉर्मर डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, हु हैज रिटन, इन ओवर 6 decades ऑफ इंडिपेंडेंस आई हैव कम अक्रॉस मेनी बुक्स ऑन इलेक्ट्रोल रिफॉर्म्स एंड हैड द ओकेजन टू पार्टिसिपेट इन न्यूमरस सेमिनार्स एंड कॉन्फ्रेंसेज ऑन रिफॉर्म्स इन द इलेक्ट्रोल सिस्टम। But there have not been many scholars or academicians who have attempted to write comprehensively on political reforms as Dr. Vinay Sahasrabuddhe has done in Beyond a Billion Ballots. What impressed me most was, of course, his advocacy of organizationally well-knit parties, rightly described by him as the forgotten karta of democracy. As suggested by the author, a range of political reforms is what India needs today. And may I request Narendra Modi ji, our chief guest, main aapse sir nivedan karunga ki pustak ka formal vimochan kare. Can we have the book on the stage, please? Aur main aapse nivedan karunga sir, ballot box se iski pehli jo prati hai, wo ek copy Gadkari ji ko aur ek copy Munde ji ko zarur de. Well, I'm sure a billion ballots will be speaking a very encouraging thing in a short few months from now, or possibly not later than a year.
आई जस्ट ऑल्सो वॉन्ट टू शेयर वन थिंग दैट वी आर इंथ्यूज्ड, इतने लोग आज आए हैं इस कार्यक्रम के लिए, बाहर भी इस हॉल से बाहर भी भारी मात्रा में लोग हैं, तो हम लोगों ने इसका लाइव प्रसारण जो है इस बिल्डिंग के बाहर वो भी चल रहा है, ताकि जो लोग यहां आए हैं वो इस कार्यक्रम में क्या हो रहा है और मोदी जी जब बोलेंगे, गडकरी जी तब बोलेंगे, तो उस बात को उन तक भी पहुंचा सके हम. आई वुड लाइक टू कोट अनदर एंडोर्समेंट फ्रॉम द बुक ऑफ श्री एम वी कामत, हु इज अ वेटरन जर्नलिस्ट एंड द फॉर्मर चेयरमैन ऑफ प्रसार भारती. ही स्टेट्स, व्हाट इज डेमोक्रेसी, हाउ इज इट प्रैक्टिस्ड इन इंडिया. To read Vinay Sahasrabuddhe's incisive and all-inclusive analysis of the subject is to get a fresh and intimate picture of the manner in which the world's largest democracy is ruled and with what consequences. Highly revelatory, this book is strongly recommended not just to the pallid politicians, but to every intelligent citizen who has the good of his country in his heart. Gopinath Mundeji has risen through the ranks from very humble backgrounds. नाथ मुंडे जी जो है महाराष्ट्र के पहले उप मुख्यमंत्री बने और वर्तमान में हमारे बीजेपी के लोकसभा में उपनेता हैं. ये भारतीय जनता पार्टी के महाराष्ट्र इकाई के जो भारतीय युवा मंच के पहले अध्यक्ष थे 1980 में, उसके बाद वो भाजपा के सबसे यंग अध्यक्ष बने महाराष्ट्र प्रदेश के 1986 में. ही हैज हैड अ लॉन्ग पोलिटिकल करियर विच इन्वॉल्व्स एंड इंक्लूड्स active participation in the anti-emergency movement, which Vineji was also referring to, and serving a jail term of 16 months. Gopinath ji, main aapse nivedan karunga, aap chand shabd yahan bole. Gujarat che mukhyamantri ane Hindustan cha जनतेचे आवडते नेते श्री नरेंद्र मोदी जी, पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय नितिन गडकरी जी, या पुस्तकाचे लेखक विनय सहस्त्रबुद्धे जी, भारतीय जनता पार्टीचे महाराष्ट्राचे अध्यक्ष देवेंद्र फडणवीस, मुंबईचे अध्यक्ष आशिष शेलार, या पुस्तकाचे प्रकाशक शोभित आर्य, उपस्थित बंधु आणि भगिनींनो, आपण सर्वांनी पाहिलं, अनेक पुस्तकांचं प्रकाशन आपण पाहिलं असेल, पण मतपेटीतून निघालेलं पुस्तक प्रकाशन मी पहिल्यांदाच पाहतोय आणि आपण सगळे पहिल्यांदाच. नरेंद्र मोदी जी, सगळा हिंदुस्थान वाट बघतोय की मतपेटीत आम्हाला तुम्हाला मत कसं टाकता येईल ह्याचा सगळा देश वाट बघतोय. विनय सहस्त्रबुद्धेजी, या मतपेटीतून बियॉन्ड बिलियन बॅलेट्स हे पुस्तक निघालं, पण होणाऱ्या निवडणुकीच्या मतपेटीतून सगळा देश नरेंद्र मोदीला आशीर्वाद दिल्याशिवाय राहणार नाही. साठ वर्ष झाली की आपण लोकशाही स्वीकारलेली आहे, आणि ज्यावेळी आपण लोकशाही स्वीकारली तेव्हा जगामध्ये फक्त 22 देशांमध्ये लोकशाही होती. आता जगातल्या 123 देशांमध्ये लोकशाही, राज्य करण्याच्या अनेक पद्धती, राजशाही आहे, डिक्टेटरशिप आहे, एक पक्षी हुकुमशाही आहे, पण जगाने आता स्वीकारले की सगळ्या जगामध्ये राज्य करण्याची सगळ्यात चांगली पद्धती ही लोकशाही आहे. परंतु त्या लोकशाहीतून जनतेचे प्रश्न सुटतात की नाही अशी शंका कधी कधी लोकशाहीबद्दल निर्माण होते. एक तर ही राज्य पद्धती चांगली का नाही ह्याच्यावर विवाद होऊ शकत नाही. राज्य पद्धती चांगली आहे, पण ती पद्धती राबवणाऱ्यावरती अवलंबून आहे. राबवणारे चांगले नाहीत म्हणून पद्धतीला दोष दिला जाऊ शकतो. लोकशाही पद्धतीनं सुद्धा जनतेचे प्रश्न सुटू शकतात हे मी विधान करतोय, हे काल्पनिक नाही. ह्याचं आदर्श उदाहरण आहे की लोकशाही मार्गाने सुद्धा स्वच्छ, पारदर्शी आणि कार्यक्षम सरकार देता येतं, ह्याचं जगातलं सगळ्यात चांगलं उदाहरण गुजरातचं आहे. नरेंद्र मोदींनी हे सिद्ध केलं. लोकशाही भ्रष्टाचाराला जन्म देते, लोकशाही अनागोदी कारभाराला जन्म देते, लोकशाही मधून फार दोष निर्माण होतात.
पण नरेंद्र मोदीजींच्या दोन्ही निवडणुकीच्या प्रचाराला मी गेलो होतो, पण लोक स्वतः आदर्श असतात. मी चांगलं वागेन, मी पैसे खाणार नाही, पण नरेंद्र मोदींनी लोकशाहीतलं आणखी एक पुढचं पाऊल उचललेलं आहे. मी तर पैसे खाणार नाही, पण कुणाला पैसे खाऊ देणार नाही. गुजरातीत मला त्याचं ट्रान्सलेशन करता येणार नाही. काय ह्याचा अर्थच गुजराती लोक आज भरपूर आलेले आहेत. आणि म्हणून हा चमत्कार केला जाऊ शकतो हे उदाहरण आपण भारतात पाहतोय. आज अशा सरकारची देशाला गरज आहे. आणि म्हणून सरकारच्या अपयशामुळे, सरकारच्या भ्रष्टाचारामुळे लोकशाही लोकांना नकोशी वाटले ते, विशेषतः तरुणांना. आणि तरुणांना आदर्श पाहिजे, तरुणांना काहीतरी कार्यक्षमपणे काम करणारे लोक पाहिजे, अशी अपेक्षा आहे. खरं म्हणजे इतक्या वर्षाच्या आपल्या लोकशाही राबवण्यामुळे निश्चित काही दोष निर्माण झाले असतील. आपल्याला माहित आहे की या देशामध्ये 50% लोक निरक्षर असून सुद्धा आणीबाणीनंतर या देशातलं विद्यमान आणीबाणी आणणारं सरकार लोकांनी उलथून टाकलं. त्या निवडणुकीत श्रीमती इंदिरा गांधीचा पराभव केला, त्यावेळी संजय गांधीचा पराभव केला. अमेरिकन एक लेखक इथं येऊन गेला, त्यांनी 3 महिने ह्या भारतात दौरा केला आणि तिथं गेल्यानंतर पुस्तक लिहिलं. त्यांनी तेव्हा सांगितलं की कॉमन सेन्स असायला शिक्षणाची गरज नाही, चांगलं काय आणि वाईट काय आहे हे समजण्याची गरज आहे. ही समज जगात सगळ्यात जास्त हिंदुस्थानच्या लोकांमध्ये आहे. आणि म्हणूनच त्यांनी नकोसं असलेलं सरकार बदलून टाकलं. नाही तर इमर्जन्सीनंतर सरकार बदलेल असं कुणाला वाटलं नव्हतं. जयप्रकाशजीने जे आंदोलन केलं त्याचे अनेक मुद्दे होते. जयप्रकाशजीच्या आंदोलनाच्या काळातच नरेंद्र मोदीजी किंवा मी, आम्ही सगळे कार्यकर्ते त्या चळवळीत आलेलो होतो. त्यांनी निवडणुकीमध्ये सुधारणा झाला पाहिजे, निवडणूक प्रक्रियेमध्ये इलेक्शन रिफॉर्म झाले पाहिजे ही मागणी केली होती. आणि राईट टू रिकॉल, निवडून दिलं एवढं जनतेचं लोकशाहीत काम नाही, तर निवडून दिलेलं सरकार चांगलं काम करत नसेल तर त्याला परत बोलवण्याचा अधिकार पाहिजे, हे म्हटणं ते काय अधिकार आला नाही. त्याच्यानंतर पक्षांतर बंदीचा कायदा पाहिजे असं म्हटलं, पण आपला कायदा आला आणि ह्या पक्षांतर बंदी कायद्यामुळे अजून या देशात एकाचंही सदस्यत्व गेलेलं नाही. असा तो छान कायदा आहे की कोणाचंही सदस्यत्व त्याच्यातून गेलेलं नाही. आणि म्हणून आता दुसरं की या लोकशाहीला टिकवण्यासाठी किंवा सत्तेत जाण्यासाठी लोकांचा अनुनय करणं, पॉप्युलिस्ट घोषणा करणं. काही राज्यात लोकांना टीव्ही दिलेला आहे, उद्या गॅस सिलेंडर देतील. त्यामुळं लोकशाही राबवण्यासाठी, लोकांचा अनुनय करण्यासाठी अशा काही घोषणा करणं हे योग्य का नाही ह्याची सूचना सुद्धा या पुस्तकात करण्यात आलेली आहे. परंतु मी सांगितलं की समर्थ नेतृत्व असलं आणि लोकांचा विश्वास त्या पक्षात किंवा नेतृत्वात असला तर काय घडू शकतं ह्याचंही पुन्हा उदाहरण मला नाईलाज आणि गुजरातचं सांगावं लागतंय. ज्यावेळी नरेंद्र मोदी पहिल्यांदा मुख्यमंत्री झाले तेव्हा त्यांनी गुजरातच्या सर्व कॉर्पोरेशनचे विद्यमान सर्व नगरसेवकातल्या एकालाही तिकीट दिलं नाही. हे सहाच्या हिंदुस्थानमध्ये दुसरं कुणी करू शकत नाही. कारण आम्ही आमच्या शेजारच्या माणसाचं तिकीट कापायला नको, ह्याला जपा, त्याला जपा, त्याला जपा. सगळ्यांना जपा ह्याचं नाव लोकशाही आहे. मोदींचं आहे कार्यकर्त्याला जपा नका, जनतेला जपा. कारण अल्टिमेट जनता ही आपली समर्थक आहे. आणि त्यामुळं आपण कार्यकर्त्यांच्या नेत्यांच्या हिताला धक्का दिला तर आपल्या पदाला धक्का लागेल. ही लोकशाहीमध्ये नेहमी नेत्यांना भीती असते. मी पण भिणाऱ्यापैकीच एक आहे. पण त्याला धक्का देणं हे साधारण गोष्ट नाहीये. त्यामुळे लोकशाहीमध्ये अनेक प्रयोग नरेंद्र मोदींनी केले, त्यातलाच मतदान कंपल्सरी करा असा कायदा हिंदुस्थानच्या एकाच राज्यात आलाय, तो म्हणजे गुजरातमध्ये. कारण लोकांना हक्क हवे तसं कर्तव्य केलं पाहिजे. मतदान करणं हे कर्तव्य आहे. लोक हक्काबद्दल जागरूक आहेत पण कर्तव्य करत नाही. विशेषतः शिकलेला माणूस मतदान करत नाही. मला पूर्ण खात्री आहे तुमच्याबद्दल. तुम्ही कार्यक्रमाला आलात, नरेंद्र मोदीजींना ऐकायला आलात, पण तुम्ही पुढे मतदानाला येणार नाही याबद्दल मला शंकाच नाहीये. कशाला जायचं?
आणि त्यामुळे हा लोकशाहीबद्दल जो आपला आकस आहे, लोकशाहीबद्दल जी आपली भावना आहे, त्याच्यामुळे लोकशाही सशक्त आणि समर्थ आणि यशस्वी होत नाहीये। आणि लोकशाही यशस्वी व्हायची असेल तर त्या राजकीय पक्षामध्ये लोकशाही पाहिजे। ज्या देशावर 6 वर्षाचा अपवाद वगळता ज्यांनी राज्य केलं त्या पक्षातच लोकशाही नाही। नेहरू, नेहरू नंतर इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी नंतर कोण, त्याच्यानंतर सोनिया गांधी, त्याच्यानंतर राहुल गांधी, त्याच्यानंतर येणारा गांधी, अजून लग्न झालं नाही। तर यातून देशाचा प्रश्न सुटणार नाही। ह्याला ह्या हा लोकशाहीचा दोष नाही, रचनेचा दोष आहे। आणि म्हणून आपल्या देशातली लोकशाही जर यशस्वी व्हायची असेल तर एकच गोष्ट करावं लागेल, लोकांनी जागरूक असलं पाहिजे। लोक जागरूक असल्या पाहिजे आणि जे लोकशाहीच्या विरोधी वर्तन करतात त्यांना दंडित केलं पाहिजे। आणि जे लोकशाहीचं जतन करतात, स्वच्छ कारभार करतात, पारदर्शी कारभार करतात, कार्यक्षम कारभार करतात, अशाच्या पाठीमागे शक्तीने उभं राहायला पाहिजे असं एकच नाव आता देशात आहे, त्याचं नाव आहे नरेंद्र मोदी। आणि म्हणून तुमच्याकडे पाहिल्यात या देशातल्या तरुणाईला, या देशातल्या तरुणांना निराशा येत नाही। ते म्हणतात तरुण, आम्ही नाही, मी नाही तरुण, तरुण म्हणतात ओनली होप नरेंद्र मोदी। कारण या देशातल्या तरुणांना लोकशाही माहीत नाही, तिची व्याख्या माहीत नाही, त्यांनी कुठलीही निवडणूक लढली नाही, अशांना असं वाटतं की तुम्ही परिवर्तन करा। ही जी भावना आहे, ही भावना निश्चित आपल्याला तर संधी देईलच, पण या देशाला जगात एक शक्ती म्हणून पुढे आणल्याशिवाय राहणार नाही असा एक विश्वास या कार्यक्रमाच्या निमित्ताने वाटतो। या पुस्तकाचे लेखक विनय शस्त्रबुद्धे हे रामभाऊ महागी प्रबोधिनीचे सर्वे सर्व आहेत। मी अध्यक्ष आहे, लोकशाहीत काही अध्यक्ष नॉमिनल सुद्धा लागतात। तर मी अध्यक्ष आहे, त्याने माझं सांगितलं की महागी प्रबोधन, तर त्याने एक गोष्ट सांगितली ती खरी आहे की ते म्हणाले मी आधी महागी प्रबोधनीचा अध्यक्ष आहे, नंतर मी खासदार झालो, मी 42 वर्ष लोकप्रतिनिधी आहे, जिल्हा परिषदेपासून इथपर्यंत आलेलो आहे। मग जिल्हा परिषदेतले किस्से सांगत नाही, कारण तुमचा वेळ घेत नाही, कारण नरेंद्र मोदींचा भाषण तुम्हाला ऐकायचं आहे। तर त्यांनी अनेक विषयावर अध्ययन केलेलं आहे आणि हिंदुस्थान मधली कार्यकर्त्याला प्रशिक्षित करणारी एकमेव संस्था महागी प्रबोधिनी आहे आणि त्याचं प्रदीर्घ काळ ते काम करतायत। त्यांनी नाव घेतलं मानेंचं, वसंतराव भागवतांचं, वसंतराव गजेंद्रकरांचं, पण त्या यादी तेही आहेत। एक जीवनात आपलं ध्येय मानून त्यांनी काम केलंय, त्यांनी अनेक पुस्तक लिहिलेली, पण हे पुस्तक त्यांनी लिहिलेलं आहे की त्यांच्यासारख्या विचारवंताला, त्यांच्यासारख्या दूरदृष्टी असलेल्या लेखकाला असं वाटतंय खरंच या माझ्या हिंदुस्थानच्या देशात लोकशाहीचं भवितव्य काय। आणि मला सांगायचं की हा हॉल आज भरलेला आहे, क्लिंटन आले होते ह्या हॉलमध्ये, त्यावेळेसच इतका सगळा एवढी गर्दी ह्या हॉलमध्ये झाली होती। आज एवढेच लोक खाली आपल्याला खाली त्यांची पडदा लावून सोय केलेली तिथं भाषण ऐकतात। मला सांगायचंय की लोक उत्सुक आहेत, लोकांचा लोकशाहीवर विश्वास आहे आणि तो विश्वास दृढ झाला पाहिजे, तो विश्वास वाढला पाहिजे आणि हिंदुस्थानमध्ये लोकशाही टिकली पाहिजे। कारण ही लोकशाही टिकावी म्हणून माझ्यासारखी माणसं तारुण्यात 16-16 महिने जेलमध्ये गेली। आणि म्हणून ही लोकशाही जरी आपल्याला 60 वर्ष झाला असल्या तरी ती यशस्वी जरी झाली नसली तरी भावी काळात ती यशस्वी होईल हे खरं आहे। की निवडणुकीमध्ये रिफॉर्म करावे लागतील, आपल्या डेमोक्रेसीमध्ये सुद्धा काही सुधारणा कराव्या लागतील। आणि सगळ्यात मोठा शेवटचा मुद्दा मांडतो आणि माझं बोलणं सर तो निवडणुकांवर काळ्या पैशाचा प्रचंड प्रभाव आहे। आणि जगात असं सांगतात की सगळ्यात जास्त स्विस बँकेत काळा पैसा हिंदुस्थानच्या लोकांचा आहे। बाकी तुम्ही या देशाचं काही करा नका करू, पण नरेंद्र मोदीजी तुम्हाला संधी मिळाली तो काळा पैसा हिंदुस्थानमध्ये आणा, येऊ द्या, म्हणजे मग पुन्हा तुम्हाला 5 वर्ष टॅक्स लावावा लागणार नाही एवढा पैसा आपला तिथे आहे।
आणि ह्या काळ्या पैशाचा प्रभाव एक गोष्ट सांगतो माझ्या बदलाचं मी पहिल्यांदा 1980 साली आमदार झालो तेव्हापासून मी आता लोकप्रतिनिधी पहिली निवडणूक मी 29,000 जिंकलो ज्यामध्ये 22,000 निधी मला मिळाला मला 7,000 रुपये खर्च करावे लागले आणि गेल्या वर्षीची निवडणूक मी 8 कोटी रुपये खर्च करून इलेक्शन वाले नसतील तर आणि आता इलेक्शन केस झाली तरी मी आता काय 5-6 महिने राहिले एवढा पैसा लागतो मग मी जर 10-10 कोटी रुपये होऊन खासदार व्हायचं असेल तर कशीही लोकशाही चालणार आणि म्हणून मला असं वाटतं की राजकीय पक्षाला निवडणुका लढण्यासाठी स्टेट ट्रेझरीतून पैसा द्यायला पाहिजे त्याशिवाय काळा पैसा निर्माण होणं थांबणार नाही आणि राजकीय पक्ष जर बाहेरून पैसा घेऊन निवडणुका जिंकत असतील तर ती कंपल्शन येणार हे टाळणं आवश्यक आहे कसं मला माहीत नाही परंतु या देशाच्या भ्रष्टाचाराचा मूळ भ्रष्टाचाराचा जन्म ह्या निवडणुकीच्यावर जो पैशाचा प्रभाव आहे त्याच्यामधून होतो आणि म्हणून खरे लोकशाहीचे रिझल्ट बाहेर येत नाहीत त्यामुळं जगातला काळा पैसा इथे आणणं आणि इथे निवडणुकीवर काळ्या पैशाचा प्रभाव कमी करणं हे जर झालं तर ह्या देशातली लोकशाही यशस्वी होईल आणि आज या निमित्ताने देशाच्या या लोकशाहीच्या प्रश्नाच्या संदर्भात चर्चेला एक मोठं व्यासपीठ मिळवून दिल्याबद्दल विनय सहस्त्रबुद्धे यांचं मी जाहीर अभिनंदन करतो की त्याने हे पुस्तक तर लिहिलंच पण ह्या देशातल्या लोकांच्या मध्ये लोकशाहीबद्दल विश्वास निर्माण करणाऱ्या व्यक्तित्वाला ह्याचं प्रकाशन करायला बोलवलं याबद्दल त्यांना मनापासून धन्यवाद देतो आणि महागी प्रबोधिनीचा अध्यक्ष म्हणून माझी आठवण ठेवली त्याबद्दल धन्यवाद जय हिंद जय महाराष्ट्र Thank you, sir. Nitin Gadkariji entered the political arena as a student activist. At the age of 38, Gadkariji was inducted in the Maharashtra cabinet as the Minister for Public Works. And what he is best remembered for in his tenure is for building the Mumbai-Pune expressway and a network of 55 flyovers in Mumbai and also conceptualizing the Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana. In 1999, Gadkariji became the leader of opposition in the Maharashtra Legislative Council at the age of 42. And in 2004, he became the president of the BJP Maharashtra Pradesh. In 2009, at the age of 52, he became the president, national president of the BJP. May I request Gadkari ji to share his thoughts with us. Bharatiya Janata Party इलेक्शन मॅनेजमेंट कमिटीचे अध्यक्ष आणि गुजरातचे लोकप्रिय मुख्यमंत्री माननीय नरेंद्रभाई लोकसभेतील उपनेते माननीय गोपीनाथराव मुंडे महाराष्ट्र प्रदेशाचे अध्यक्ष देवेंद्रजी मुंबईचे अध्यक्ष माननीय आशिषजी पुस्तकाचे लेखक श्री विनय सहस्त्रबुद्धे माननीय प्रकाशक त्याचप्रमाणे श्री नलीन कोहली आणि उपस्थित बांधवांनो आणि बहिणींनो मी हिंदीमध्ये बोलतो कारण नरेंद्रभाईंना पण ते सोयीचं होईल लोकतंत्र हम सब लोगों ने स्वीकार किया है और हमारे में से अनेक लोगों ने लोकतंत्र को बचाने के लिए कुर्बानी भी दी है 1975 में जो इमरजेंसी आई उस इमरजेंसी के खिलाफ 2 साल जो संघर्ष हुआ उसके कारण इस देश का लोकतंत्र बचा है और इस लोकतंत्र में गुणात्मक परिवर्तन होना चाहिए ताकि लोगों ने बैलेट से जिस सरकार को चुनकर दिया उस सरकार ने अच्छा कार्य करना चाहिए इसका चिंतन करके डॉक्टर विनय सहस्त्रबुद्धे जी ने यह किताब लिखी है लोकतंत्र ये हमारी जो शासन पद्धति है ये हमारे लिए पूरे वर्ल्ड में सबसे अच्छी अगर कोई शासन पद्धति है तो लोकतंत्र है दोष नीतियों में और नेतृत्व में होते हैं आज हमारे देश में गुजरात में भी लोकतंत्र है महाराष्ट्र में भी लोकतंत्र है और दोनों राज्यों में लोकतांत्रिक पद्धति से सरकार चुनकर आई है पर महाराष्ट्र जैसे प्रगतिशील समृद्ध संपन्न राज्य में
हमको पानी के लिए किस प्रकार की दिक्कत इस साल आई, इसका सामना महाराष्ट्र ने किया, पर नरेंद्र भाई ने लोकतांत्रिक पद्धति से चुनकर हुई सरकार ने 5 लाख चेक डैम बनाए और वाटर कंजर्वेशन में इतना अच्छा काम किया है कि इसके बाद भविष्य में गुजरात में कभी सूखा पड़ ही नहीं सकता, इतना अच्छा काम किया। मुझे लगता है कि लोकतंत्र जिन 4 स्तंभों पर खड़ा है उसमें लेजिस्लेटिव विंग, एग्जीक्यूटिव विंग, मीडिया और जुडिशरी, ये 4 स्तंभ है और चारों ने अगर ठीक प्रकार से काम किया, ठीक प्रकार की नीति रहेगी तो देश की सर्वांगीण उन्नति और विकास हो सकता है। भय, भूख, आतंक, भ्रष्टाचार से मुक्त हिंदुस्तान उसी समय हो सकता है जब सही नीति और सही नेतृत्व होगा। इनकॉम्पिटेंट, इनडिसिजिव अगर लीडरशिप होगी तो देश तो धनवान होता है पर जनता गरीब होती है। आज हमारे सामने जो कुछ प्रश्न और समस्याएं खड़ी है इसका सबसे बड़ा कारण अगर कोई है तो रॉन्ग इकोनॉमिक पॉलिसीज, बैड एंड करप्ट गवर्नेंस एंड विजनलेस लीडरशिप। और मुझे ऐसा लगता है कि ये जो विजन है इसके लिए इसका चिंतन करके आने वाले भविष्य में देश किस मार्ग से जाना चाहिए, इसकी सही दिशा अगर लोगों को मिलनी चाहिए तो आज विनय जी ने बहुत अच्छा काम किया है कि जो रोल मॉडल है डेवलपमेंट का उन गुजरात के मुख्यमंत्री जी को और देश के रोल मॉडल को उनको इसके लिए बुलाया। 1947 में देश को जब स्वाधीनता मिली तो जवाहरलाल जी नेहरू हमारे प्रधानमंत्री बने और उन्हें रशियन मॉडल को पसंद किया। सोशलिस्टिक कम्युनिस्ट पैटर्न के ऊपर भी देश में बहुत चर्चाएं रही, पूंजीवाद, साम्यवाद और समाजवाद, इन तीनों बातों की चर्चा होती रही। और स्वाधीनता के 65 साल के बाद आज हमको फिर से एक बार विचार करना पड़ रहा है कि हम कौन से मार्ग से जाएं। सोशलिस्ट पैटर्न ऑफ नेशनलाइजेशन इसको स्वीकार करें कि जो कैपिटलिस्ट थिंकिंग का प्राइवेटाइजेशन आता है उसके साथ हम चले। मुझे ऐसा लगता है कि इन दोनों से भिन्न विचार देश के लिए करना होगा और वो जो विचार है वो देश के विकास के लिए, मुझे लगता है कि आज देश की सर्वांगीण उन्नति और विकास करने के लिए जो चिंतन है वो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी ने अटल बिहारी वाजपेयी जी के शासन कार्यकाल में सिद्ध करके दिखाया। 8.4% जीडीपी था जो आज 4.5% आया है। हमारे मध्य प्रदेश की सरकार ने 18.90 एग्रीकल्चर ग्रोथ रेट लाया और 11.50 जीडीपी है। गुजरात में पर कैपिटा इनकम, जीडीपी, एग्रीकल्चर ग्रोथ रेट में सब रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। जब लोकतंत्र में सही नेतृत्व होगा, सही नीतियां होगी तो गुजरात और मध्य प्रदेश और अटल बिहारी वाजपेयी जैसे सरकार के फल मिल सकते हैं देश की जनता को। और गलत नीति और गलत नेतृत्व आया तो आने वाले 2 महीने में हमारे देश को सोना भी गिरवी रखना पड़ेगा, ये देश की स्थिति आज आई है। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व समाप्त हुआ है और डॉलर की तुलना में रुपए की कीमत 60 रुपए के ऊपर पहुंची है। आज हमारे देश में इंपोर्ट बढ़ रहा है, एक्सपोर्ट कम हो रहा है, किसान आत्महत्या कर रहे हैं और बेरोजगारों की संख्या बढ़ रही है। 2 लाख करोड़ का लॉस केवल जो जनरेशन डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है इलेक्ट्रिक की, स्टेट गवर्नमेंट की, उनका है। पानी को सप्लाई करने वाले जो नगर पालिका, महानगर पालिका और ग्राम पंचायत में जो स्कीम्स चल रही है उसका घाटा 2,50,000 करोड़ का है। अगर एक एक सेक्टर निकाला जाए तो देश समस्या से ग्रस्त है, पर गुड इकोनॉमिक गवर्नेंस विद द हेल्प ऑफ ई गवर्नेंस एंड डेवलपमेंट और सही नेतृत्व होगा और सही नीतियां होगी तो देश में परिवर्तन हो सकता है। और इसलिए सिस्टम में दोष नहीं है, दोष नीतियों में है और नेतृत्व में है। विनय जी ने भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में जो हमने गुड गवर्नेंस सेल चलाया था उसमें अच्छा मार्गदर्शन किया है और उस सेल में नरेंद्र भाई, बाकी सभी मुख्यमंत्रियों ने बहुत अच्छा कॉन्ट्रीब्यूट किया है। आज हमारे देश में आवश्यकता है सही नेतृत्व को तैयार करने की। मजाक में एक उदाहरण बताया जाता है कि जो मेरिट में पास हुआ वो आईएएस ऑफिसर हुआ, जो फर्स्ट क्लास में पास हुआ वो चीफ इंजीनियर हुआ और जो 3 बार फेल हुआ वो मिनिस्टर हुआ।
और ये विनोद छोड़ दिया जाए तो बैलेट से जो भी नेता चुनकर आता है उसको सही नेतृत्व की दिशा अगर मिलती है, विजन मिलती है और उसका मैनेजरियल स्किल अगर बढ़ता है तो वो भी अच्छा कार्य कर सकता है। हमारे पुणे में MIT करके एक इंस्टीट्यूट है, राहुल कराड़ करके उसके प्रमुख है, वो देश भर से अनेक युवा राजनीतिक नेताओं को इकट्ठा करके उनको एक दिशा देने का, एक ट्रेनिंग देने का काम करते हैं। और इसलिए रामभाव मालगी प्रबोधनी की ओर से प्रबोधन प्रशिक्षण संशोधन इस विषय पर जो कार्य चलता है उसी के अनुसार भारतीय जनता पार्टी में भी विनय जी ने परिश्रम करके पिछले 3 साल में 40,000 कार्यकर्ताओं का प्रशिक्षण पूरा किया। नो वन इज परफेक्ट एंड नो वन कैन क्लेम दैट ही इज परफेक्ट, उत्तम अधिक उत्तम सर्वोत्तम अप टू इन्फिनिटी, ये मालगी जी कहते थे। और आज देश को समाजवाद, साम्यवाद और पूंजीवाद से भी पंडित दीनदयाल उपाध्याय की एकात्म मानववाद के आधार पर हमको चलना है। लोगों का शासन लोगों के लिए, आज इसी स्टॉक एक्सचेंज में हम काम आए हैं, मुझे बहुत याद आ रही है कि इसी मुंबई में जब एक्सप्रेस हाईवे और फ्लाईओवर्स बनाने के लिए हमने संकल्प किया था यूटी सरकार में, तब मैं यहां आया था मंत्री करके और यहां के लोगों को मिला था। और आपको ताज्जुब होगा कि प्राइवेटाइजेशन लिबरलाइजेशन का कंसेप्ट अलग है, ये जो पीपलाइजेशन है ये अलग कंसेप्ट है। हमने लोगों से 4,000 करोड़ रुपए इकट्ठा किए थे, 4,000 करोड़ रुपए कैपिटल मार्केट से, और उससे फ्लाईओवर बने, एक्सप्रेस हाईवे बना या वर्ली बांद्रा सीलिंग प्रोजेक्ट भी केवल 420 करोड़ रुपए में अगर उस समय हम सरकार रहती तो पूरा होता, जिसको 1800 करोड़ रुपए आज लगे। लोगों के पैसे से काम हुआ, वेटरनरी हॉस्पिटल, छोटे छोटे हॉस्पिटल लोग चला सकते हैं, मोक्षधाम स्मशान भूमि में, वहां में आप जरूर समझ लेंगे कि वहां छोटे छोटे काम हमारी चैरिटेबल ट्रस्ट कर सकते हैं। जो नेता गवर्नमेंट स्कूल के बारे में आग्रही होते हैं वो अपने बच्चों को CBC स्कूल में भेजते हैं। आज ऑटो रिक्शा चलाने वाला भी कहता है कि मेरे लड़के को CBC स्कूल में एडमिशन चाहिए। आज देश में लोगों का दृष्टि बदल चुकी है, क्वालिटी इंपॉर्टेंट बनी हुई है, और ऐसे स्थिति में सरकार का मिनिमम रोल रहे और लोगों को, जैसे जो प्रिंसिपल ऑफ ट्रस्टीशिप जो महात्मा गांधी जी ने बताया है उसके आधार पर सरकार के बजाय लोग आगे आकर काम करें, हॉस्पिटल चलाए, अनेक प्रकार की सेवाएं चलाए और विकास के काम करेंगे तो मुझे लगता है लोकतंत्र के माध्यम से गुणात्मक परिवर्तन होगा। और इसके लिए आवश्यकता है सही नेतृत्व की, नेतृत्व के विकास की, विजन की, और विजन और नेतृत्व दोनों अगर ठीक होगा तो लोकतांत्रिक मूल्यों के साथ भी विकास की दृष्टि चाहिए, डेवलपमेंट ओरिएंटेड अप्रोच चाहिए, कंस्ट्रक्टिव थिंकिंग चाहिए, संवेदनशीलता चाहिए। और अगर इसमें से जो नेता ऐसे है कि जिन्होंने अपने जीवन में यह तय किया है कि हमारा देश पहले है, बाद में पार्टी और उसके बाद में मैं हूं, ऐसे व्यक्तियों में से नरेंद्र भाई यहां उपस्थित है। उन्होंने संघ के प्रचारक के रूप में अपना संपूर्ण जीवन देश के लिए दिया है और देश के प्रगति और विकास के लिए इस लोकतांत्रिक पद्धति से काम करने वाले, विकास अभिमुख और जिनमें कार्य करने की क्षमता है, ऐसे नेतृत्व की आज देश में सबसे बड़ी आवश्यकता है। हमारी ट्रेजेडी यह है कि वी आर ए रिच नेशन विथ ए पुअर पॉपुलेशन, और इसलिए इस स्थिति को बदलना है और देश को अगर आगे लेकर जाना है तो लोकतांत्रिक पद्धति में तो सुधार चाहिए पर इस पद्धति के साथ साथ नेतृत्व का भी सही विकास करना होगा, और दोनों का समन्वय जब ठीक से होगा तो ही ये देश सुखी, समृद्ध, संपन्न, शक्तिशाली बनेगा और निश्चित रूप से भय, भूख, आतंक और भ्रष्टाचार से मुक्त होगा। ये किताब जो लोकतांत्रिक व्यवस्था के आधार पर, उसके अनुभव के आधार पर लिखी हुई है, उसमें भविष्य के हिंदुस्तान की तस्वीर कैसी होनी चाहिए और किस मार्ग से हमको देश को ले जाना चाहिए, इसका भी उल्लेख हुआ है। मैं मानता हूं कि आज हमारी विचारधारा में ये ताकत है क्योंकि 65 साल के अनुभव के बाद समाजवाद, साम्यवाद और पूंजीवाद तीनों भी विफल हुए हैं। कम्युनिस्ट और सोशलिस्टिक कहते थे कि हर चीज सरकार करे, अनुभव यह आया कि सरकार ने जिन जिन चीजों को हाथ लगाया वहां घाटा हुआ है। एविएशन सेक्टर में जब सरकार ने साथ कम इंटरफेरेंस किया और लोगों को आने दिया तो हवाई टिकट के दर कम हुए। इसी हॉल में क्लिंटन आए थे, तब मैं था, प्रमोद जी थे, धीरूभाई अंबानी जी का सत्कार हुआ था। तब जब ये टेलीकम्युनिकेशन के क्षेत्र में जब क्रांति हुई
तो नागपुर से मुंबई बात करने के लिए 65 रुपए लगते थे, आज 30 पैसे में बात हो रही है। मोर कॉम्पिटिशन, मोर बेनिफिट टू द कंज्यूमर। एक तरफ पूंजीवाद, प्राइवेटाइजेशन, लिबरलाइजेशन, अनेक बातें सामने हैं। दूसरी तरफ अगर हम लोगों के सहभाग से, सहयोग से और प्रिंसिपल ऑफ ट्रस्टीशिप जो महात्मा गांधी जी ने बताया है और पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी ने जिस अंत्योदय का उल्लेख किया है उसका विचार सामने रखकर गुड इकोनॉमिक गवर्नेंस विद द हेल्प ऑफ ई गवर्नेंस एंड डेवलपमेंट, जिसके लिए नरेंद्र भाई ने बहुत अच्छा काम किया है, उसके अनुसार अगर लोकतांत्रिक सिस्टम में काम करेंगे तो हमारे प्रगति और विकास का दर बहुत गति से बढ़ेगा। विनय जी ने प्रत्यक्ष रूप से भी काम किया है और बहुत अध्ययन करके उनका चिंतन इस किताब में लिखा है। मुझे लगता है कि लोकतांत्रिक माध्यम से देश के भविष्य को, देश के तकदीर को बदलने के लिए हम किस प्रकार का नेतृत्व निर्माण करें, किस प्रकार की विजन उसको दे, जैसे इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट हमारे यहां है वैसे इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप, ये भी महत्वपूर्ण है। तो पॉलिटिकल एंटरप्रेन्योरशिप को भी बढ़ावा देना पड़ेगा। पॉलिटिकल एंटरप्रेन्योरशिप ऐसे नेतृत्व की होगी कि जो लाखों करोड़ों लोगों को रोजगार देने की विजन जिनमें है, अनेक किसानों के खेत को पानी देने की ताकत है, करोड़ों बेरोजगारों के हाथों को काम देने की जिसकी ताकत है, उन नीतियों के साथ हम देश का भविष्य बदल सकते हैं। और मुझे लगता है कि बहुत अच्छा एक संग्रहणीय ऐसा चिंतन इस किताब के द्वारा विनय जी ने लिखा है और प्रैक्टिकली इसी विचार के आधार पर लोकतांत्रिक पद्धति के द्वारा हम बदल कर सकते हैं, परिवर्तन कर सकते हैं, ये सिद्ध करके जिस नेता ने दिखाया है ऐसे नेता को उन्होंने आमंत्रित किया है। और ये बिल्कुल मुझे कहते हुए संकोच नहीं होता, गुजरात की तारीफ करते करते कभी कभी मुझे थोड़ा सा दुख और दर्द इसलिए होता है कि मैं महाराष्ट्र में हूं और महाराष्ट्र में नरेंद्र भाई गुजरात से भी ज्यादा क्षमता है, पर महाराष्ट्र में नरेंद्र मोदी नहीं है और गुजरात में नरेंद्र भाई है, इसलिए किसानों के पास आज पानी के लिए किसी को आत्महत्या नहीं करनी पड़ी। 5 लाख चेक डैम आपने बनाया, मैंने 4 ही केवल चेक डैम बनाए तो कम से कम 5,000 लोगों का प्रश्न सुलझाया गया और पानी पानी हो गया। आपने 5 लाख चेक डैम बनाए, आपने बिजली के क्षेत्र में, ट्रांसपोर्ट के क्षेत्र में, इंडस्ट्री के क्षेत्र में, पोर्ट्स के क्षेत्र में, कम्युनिकेशन के क्षेत्र में, सभी क्षेत्रों में, बायोफ्यूल के सेक्टर में, कपास वाले किसानों के क्षेत्र में, अपने महाराष्ट्र में मुझे कहते हुए दर्द होता है, विदर्भ से आया हूं, हमारे किसान आत्महत्या कर रहे कपास उत्पादक। और मैं जब चाइना में था तो हिंदुस्तानी कॉटन को वो चाइना कॉटन करके पूरा गुजरात का कॉटन चाइना में एक्सपोर्ट होता है और उसको अच्छे भाव मिलते हैं और महाराष्ट्र का कॉटन कोई खरीद नहीं करता। मैं इसराइल में जब एग्रीकल्चर एग्जीबिशन में गया था तो तुरंत प्राइस भी अच्छी मिलती है और पूरा कॉटन चाइना में जाता है। मुझे लगता है कि महाराष्ट्र में गुजरात की तुलना में इतनी ज्यादा साधन संपत्ति है, सब कुछ है। मुंबई ये देश की कैपिटल है, फाइनेंशियल कैपिटल है, उसके बावजूद भी विकास का दर बहुत कम है और एग्रीकल्चर ग्रोथ रेट तो 2.4% से भी नीचे गया हुआ है। इरिगेशन में भी बहुत से प्रॉब्लम्स है, स्कैंडल्स हुए हैं। ऐसे स्थिति में लोकतांत्रिक पद्धति सही है, देर इज नो प्रॉब्लम विद द सिस्टम, प्रॉब्लम इज विद द विजन, विद द इकोनॉमिक पॉलिसी एंड विद द लीडरशिप। सिस्टम इज गुड और अच्छे सिस्टम में अगर अच्छा नेतृत्व और अच्छे विजन का नेतृत्व मिलता है और सही नीतियां रहती है तो चमत्कार हो सकता है, देश आगे जा सकता है। विनय जी ने बहुत अच्छा अध्ययन और चिंतन करके किताब लिखी है, उनका मैं बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं, उनको शुभकामनाएं और शुभेच्छाएं देता हूं और मेरा भाषण समाप्त करता हूं। धन्यवाद। धन्यवाद सर, आपने काफी विस्तार से देश के सामने जो आज गंभीर आर्थिक परिस्थिति है उसके बारे में कई चीजें बताई, लेकिन शायद हमारी डगमगाती हुई अर्थ जो सिचुएशन है, आर्थिक सिचुएशन, उसके लिए शायद ये एक शुभ संकेत भी है कि आज नरेंद्र मोदी जी बीएससी आए और यहाँ का अंक जो है 300 पॉइंट्स चढ़ा है, तो शायद ये एक अच्छा शुभ संकेत भी है। यहाँ पर बहुत विशिष्ट लोग आए हुए हैं, हम आभारी हैं आप सब आए, लेकिन मैं विनय जी और हम सब की तरफ से माननीय मदन दास देवी जी को आभार प्रकट करना चाहेंगे हम कि वो आए, अपना समय बिताया हमारे साथ, हमारे लिए बहुत ये बड़ी बात थी।
Vinayji has dedicated this book, and I want to quote it. That's why I'm switching to English. He's dedicated the book to the anonymous, unsung, unrecognized political activist, what he calls, again in quotes, an endangered species still found in almost all ideology-driven parties, who has been working untiringly for the victory of his or her ideology. For it is such an activist who needs to be protected and saved from extinction for the empowerment of parties and success of democracy. That's his quote, and he's dedicated this book to them. And it is this unsung karyakarta who constantly hopes and seeks effective leadership that can weave his and also all such efforts to create a sum that is much larger than the individual parts. Aur ye hamara saubhagya hai ki aise lokpriya aur ek prabhavshali neta Narendra Bhai Modi ji, Gujarat ke maniye mukhyamantri ji, aaj hamare mukhya atithi hain yahan aur main unse nivedan karta hu sir, to come and share your thoughts on good governance through democracy. Swaraj se Suraj. आज के कार्यक्रम के केंद्र बिंदु हमारे मित्र श्री विनय शास्त्रबुद्धे जी, पार्टी के राष्ट्रीय नेता श्री नितिन गडकरी जी, श्री गोपीनाथ जी मुंडे, महाराष्ट्र प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष श्रीमान देवेंद्र जी, मुंबई महानगर के अध्यक्ष श्रीमान आशीष शेलार जी, प्रकाशक श्रीमान सोमित आर्य भाई नलिन, उपस्थित सभी वरिष्ठ महानुभाव भाइयों और बहनों, मैं विशेष रूप से इस कार्यक्रम में विनय जी का अभिनंदन करने के लिए आया हूं। बहुत सालों से विनय जी के साथ कार्य करने का मुझे सौभाग्य मिला है और जिन 40,000 कार्यकर्ताओं का प्रशिक्षण उन्होंने किया है उन 40,000 में मैं भी एक हूं। तो एक प्रकार के वो हमारे गुरुजन है। एक एकेडमिशियन रिसर्च करे और एक्टिविस्ट रिसर्च करे, इन दोनों में आसमान जमीन का अंतर होता है। एकेडमिशियन इंटेलेक्चुअल ताकत का अनुभव करते हुए, उपयोग करते हुए विचार विमर्श करते हुए अपनी बुद्धि का उपयोग करते हुए उसके निष्कर्ष निकालता है और एक एक्टिविस्ट अपनी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को उस अनुभव के तराजू में तरासता है और तब जब वो देता है उसकी ताकत भिन्न होती है। और सरल शब्दों में मुझे कहना है तो मैं कहूंगा कि जितना अंतर फाइव स्टार होटल में कोई खाना खिलाए और मां बेटे को प्यार से जो खाना बना के दें, उन दोनों में जितना अंतर होता है उतना अंतर एक एकेडमिशियंस की रिसर्च में और एक एक्टिविस्ट की रिसर्च में होता है। और वो नजराना
श्रीमान विनय जी ने दिया है। मित्रों, ये विषय भी ऐसा है कि लोकतंत्र हमें अच्छा लगता है, लेकिन बारीकियों में, गहराइयों में जाना ज्यादातर लोगों का स्वभाव नहीं होता है। और दुर्भाग्य से हमारे देश में, मैं नहीं जानता हूं इस किताब में वो पहलू आया है या नहीं आया है, दुर्भाग्य से हमारे यहां लोकतंत्र का स्पिरिट का जिस प्रकार से उसका व्याप बढ़ना चाहिए वो नहीं बढ़ा है, उसमें एक ठहराव है। और ठहराव क्यों आया है कि राजनेताओं ने एक ऐसी मानसिकता बना दी है, राजनीतिक दलों ने लोगों का ऐसा प्रबोधन किया है कि लोकतंत्र का मतलब है कि आप वोट के माध्यम से किसी एक दल को 5 साल का कॉन्ट्रैक्ट दे दो कि भाई अब तुम 5 साल में मेरा इतना इतना कर दो, मेरा इतना भला कर दो। और अगर 5 साल में उसने कॉन्ट्रैक्ट को ठीक नहीं चलाया, काम नहीं किया, अच्छा तू जा दूसरे को लाएंगे। मित्रों, लोकतंत्र ये सिर्फ ठेका देने की व्यवस्था नहीं है। लोकतंत्र हम सबने मिलकर के इस राष्ट्र को, उसके आशा आकांक्षाओं को, जन जन की इच्छाओं आकांक्षाओं को परिपूर्ण करने का एक उत्तम माध्यम है। एक बार मैं चाइना में एक सेमिनार के लिए गया था, और चाइना में आप ज्यादा लोकतंत्र करो तो थोड़ा अनकंफर्ट माहौल पैदा होता है। तो वहां मुझे पूछा गया कि मोदी जी बताइए लोकतंत्र की सबसे बड़ी ताकत क्या है, लोकतंत्र की, ऐसा मुझे वहां पूछा गया था। अब अचानक इतना बड़ा सवाल आ गया था और वो भी चाइना में आया था, तो मैंने एक छोटा सा हल्का फुल्का जवाब मेरे दिमाग से निकला था। मैंने कहा लोकतंत्र की सबसे बड़ी ताकत है गलती को ठीक करने का उत्तम अवकाश लोकतंत्र में मिलता है। आपने किसी को शासन दे दिया और लगा कि भाई ये गलती हो गई है, तो 5 साल में आपको दोबारा निर्णय करने का अवसर मिल जाए, गलती ठीक करने का मौका मिलता है। ये अपने आप में लोकतंत्र की बहुत बड़ी ताकत है, और वही ताकत है जो हमें जहां है वहां से ऊपर जाने का सामर्थ्य देती है। मित्रों, हमारे देश में कई प्रकार की एनिवर्सरीज मनाई जाती है, जयंतियां मनाई जाती हैं, और कुछ की तो साहब 3-3, 5-5 दिन चलाई जाती है। नाना कौन थे, दादा कौन थे, पिता कौन थे, पता नहीं क्या क्या बताते हैं। कुछ घटनाएं ऐसी हैं को बार बार याद कराया जाता है। मैं हैरान था कल जब 26 जून गई, जिस 26 जून में हिंदुस्तान के लोकतंत्र का गला गौंड दिया गया था, जिस मीडिया की स्वतंत्रता की बात हम सरेआम करते हैं उसे दबोच दिया गया था, व्यक्ति के अधिकारों का हनन हो गया था, देश का मीडिया लेट चुका था, घुटनों के बल बैठने की जगह पर लेट चुका था, वो दिन थे। लेकिन मैं हैरान हूं, मैं सोच रहा था 25 और 26 जून को कुछ पुराने लोगों के इंटरव्यू आएंगे, कुछ बात आएगी, कुछ चर्चाएं होगी, लेकिन मित्रों इस देश में किसी एक दिन को सर्वाधिक याद करने की आवश्यकता है तो जितना महत्व
26 जनवरी का है उतना ही महत्व 26 जून का है जब लोकतंत्र को हमें मिले हुए अधिकारों को छीन लेने का प्रयास हुआ था। इस देश की आत्मा को रौंद डाला गया था। और मित्र हमारे यहां कहां है, राष्ट्रायाम जागरायाम वयम, ऐसे विषय होते हैं जिनमें निरंतर जागरण आवश्यक होता है। यह किताब उस कार्य की पूर्ति के लिए एक अच्छा माध्यम बनी है। अंग्रेजी में कहते हैं इटरनल विजिलेंस इज द प्राइस ऑफ लिबर्टी, और उस अर्थ में और यही तो घटनाएं हैं जो हमें लोकतंत्र की और श्रद्धा बढ़ाती हैं कि जब लोकतंत्र नहीं होता है, लोकतंत्र छीन लिया जाता है, तब हालत क्या होती है, इसका परिचय उन घटनाओं को बार बार स्मरण करने से होता है। मित्रों, कोई करे न करे, जो लोकतंत्र की साधना करने वाले लोग हैं, जो लोकतंत्र में आस्था रखने वाले लोग हैं, जो लोकतंत्र के लिए समर्पित लोग हैं, उन सबका दायित्व बनता है कि इस कार्य को हमने हर पल जीवित रखना चाहिए, चेतनवंत रखना चाहिए, निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए, और उसमें इस प्रकार के विनय जी के प्रयास एक अच्छा अवसर देते हैं, और इसलिए भी मैं विनय जी को अभिनंदन करता हूं, उनकी बधाई करता हूं। मैं तो महाराष्ट्र की धरती पर जब आया हूं तब लोकमान्य तिलक का वो मंत्र जिसने देश को एक शक्ति दी थी, उसका स्मरण आना जो स्वाभाविक है। लोकमान्य तिलक ने कहा था, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है। मित्रों, स्वराज पाने के लिए कितने लोगों ने बलिदान दिया, स्वराज के लिए क्या कुछ नहीं झेला, और स्वराज आने से क्या हो जाएगा, सवाल या निशान भी कोई कम नहीं लगाए गए थे। उसके बावजूद भी स्वराज के लिए लोगों ने आहुति दी, और लोकमान्य तिलक का वो मंत्र आज भी गूंजता है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है। मित्रों, देश को आजादी को इतना समय हो गया, स्वराज के लिए जिन्होंने बलिदान दिया, हमें स्वराज तो मिला, लेकिन सुराज मिला क्या, सुशासन मिला क्या? स्वराज के साथ सुशासन की भी यात्रा चली होती, स्वराज के साथ सुराज की यात्रा चली होती, तो मित्रों हमारे बाद आजाद हुए देश हमसे आगे तरक्की करके न चले जाते। 100 करोड़ का देश, 120 करोड़ का देश आज दुनिया में सर्वाधिक ऊंचाई पर बैठा होता, लेकिन हमने वो मौका खो दिया। और तब जाकर के लोकमान्य तिलक से प्रेरणा लेकर के हमने भी संकल्प करना चाहिए। अगर उन्होंने कहा था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, तो हिंदुस्तान के 125 करोड़ नागरिक ललकार करें, स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है। इस भावना को मित्रों जगाने की बहुत आवश्यकता है। कुछ लोगों को लगता है, कभी कभी कुछ नहीं होता, अरे क्या करो यार, हमारे यहां तो डेमोक्रेटिक सिस्टम ही ऐसा है। ऐसा नहीं है मित्रों, हमने लोकतंत्र को दोष देने का कोई कारण नहीं है। यही कानून, यही व्यवस्थाएं, यही नियम, यही मुलाजिम, यही फाइलें, यही दफ्तर, उसके बावजूद भी देश को आगे बढ़ाया जा सकता है, ये मेरा विश्वास है दोस्तों। मैं मेरे गुजरात एक्सपीरियंस से कह सकता हूं मित्रों, ये जो चारों तरफ निराशा का माहौल है कि अब कुछ नहीं होगा, दुनिया डूब गई, यार कुछ पूरा पिछले जन्म में पाप किए होंगे इसलिए यहां पैदा हुए होंगे,
मित्रों, मैं ऐसा निराशा वाला इंसान नहीं हूं। ये बहुरत्ना वसुंधरा है, ये सामर्थ्यशाली देश है। 1200 साल तक गुलामी झेलने के बाद भी अगर उठ खड़ा हुआ है तो उसके भीतर कोई ताकत है, उसका एहसास करने की आवश्यकता होती है। और मित्रों, हमारे यहां जब गुड गवर्नेंस की बात होती है, सुराज्य की बात होती है, तो पहले यह समझना होगा कि आखिरकार हम सरकार को समझते क्या है और सरकार वाले अपने आप को क्या समझते हैं। सारी गड़बड़ वहीं होती है जी। मित्रों, लोकतंत्र में जो शासन व्यवस्था है वे शासक नहीं है, ये पहली शर्त है उसकी। वे रूलर्स नहीं है, ये पहली शर्त है उसकी। वे सेवक है और ये मूलभूत बात लोकतंत्र में समझनी होती है। और हम मित्रों ज्यादातर लोकतंत्र को ही हम लोग शासक के भाव से देखने के बजाय जनता भी उसको सेवक के भाव से देखे और शासन में बैठे हुए भी अपने आप को सेवक के रूप में प्रस्तुत करें, ये लोकतंत्र की पहली शर्त है, उसको भुला दिया गया है। क्या सरकार का काम डंडा चलाना ही है क्या? लोगों से टैक्स कलेक्ट करना यही काम है क्या? यही सत्ता या सरकार की व्यवस्था क्या है? अगर यह सोच रही तो मित्रों हम सच्चे अर्थ में लोकतंत्र की भावना को समझ नहीं पाए हैं, चाहे वो शासन में बैठे हो या जनता में वोट देने का काम करने वाले या सामान्य नागरिक हो। मित्रों, जिन दिनों ब्रिटिशर राज करते थे और आजाद होने के बाद हमारी सरकारें आने लगी, दोनों में फर्क क्या? उस मूलभूत फर्क को समझने की आवश्यकता है। अंग्रेज शासन करते थे तो उस शासन व्यवस्था का अल्टीमेट एम क्या था? उनका अल्टीमेट यह था कि ब्रिटिशरों का यावत चंद्र दिवा करो, यहां राज रहे, यहां चीजें ऐसी हो कि जिसे अनरेस्ट पैदा न हो और वो मजबूत होते चले। यह उनका मूलभूत आधार था। लोकतंत्र और स्वराज जाने के बाद हमारे सरकारों का काम, शासन व्यवस्था का काम सत्ता में बैठे हुए लोगों को मजबूत करने का नहीं है, उनका काम है जनता को मजबूत करने का, उनका काम है समाज व्यवस्थाओं को मजबूत करना। ब्रिटिशरों का इरादा वो होगा, हमें तो लोक शक्ति को सशक्त करना चाहिए, ये उसका मूलभूत सिद्धांत होना चाहिए। मित्रों, हमारे यहां दो शब्द हैं और हम शब्दों का अर्थ भी भूल गए हैं। कभी कभी हम कहते हैं कि भाई कि आजकल क्या करते हो, तो जवाब देता है जॉब है। मित्रों, सरकार में कभी भी जॉब शब्द का उपयोग नहीं होता था। प्राइवेट कोई नौकरी करता है तो वो जॉब कर रहा है ऐसा माना जाता था, क्योंकि वो कंपनी की भलाई के लिए काम करता था, कंपनी का विकास हो, कंपनी का मुनाफा, उसके लिए काम करता था। लेकिन जो गवर्नमेंट में काम करता था उसके लिए शब्द था सर्विस करता है। देखिए, मूलभूत बात है। हमने भी कभी हम सोचते हैं, बोलते हैं, लेकिन कभी हमने इस कंपैरिजन करेंगे तो पता चलेगा कितना बड़ा आसमान जमीन का अंतर है। सरकार में काम करने वाला सर्वेंट है, सर्विस करता है।
कंपनी में काम करता है 2 करोड़ रुपया कमाता होगा, जॉब करता है। तो जॉब और सर्विस में बहुत बड़ा अंतर है। इस मूल भावना को तब हम जी करके सीखते हैं जब हम खुद लोकतंत्र की सुविभावनाओं को हर रूप में अगर पचाते हैं, तब जाकर के मित्रों उसको करता है। मित्रों, सरकार किसके लिए है? आखिरकार सरकार किसके लिए है? अगर मान लीजिए मुकेश अंबानी बीमार हुए, उनको सरकार की जरूरत है? हिंदुस्तान के दुनिया के टॉप मोस्ट डॉक्टर आकर के खड़े हो जाएंगे, लेकिन एक गरीब बीमार हुआ तो उसे सरकार की जरूरत पड़ती है। सरकार गरीबों की बेली होती है, गरीबों की आशा होती है, आकांक्षा होती है। यह उसका मूलभूत एलिमेंट सरकार का होना बहुत जरूरी होता है। मित्रों, महात्मा गांधी, उनकी एक बात बहुत समझने जैसी है। गांधी ने एक बहुत बढ़िया बात कही, कोई निर्णय अगर आप करते हो, सरकार में बैठे हो, अगर आप कोई निर्णय करते हो लेकिन आप दुविधा में हो, करूं या न करूं, मेरा निर्णय सही है या गलत है, तो महात्मा गांधी ने बहुत अच्छा रास्ता दिखाया था। उन्होंने कहा था, किसी गरीब को याद करना, उनके चेहरे का स्मरण करना और निर्णय करते समय सोचना, क्या मेरा निर्णय उसके लिए खुशी का कारण बनेगा, और लगता है तो बनेगा, तो आपका निर्णय सही है। मित्रों, ये सरकार शासन नाम की जो व्यवस्था है उसके ये मूलभूत आवश्यकता रहती है, और इसलिए मित्रों उसको करना चाहिए। हमारे देश की हालत क्या है आज? मित्रों, जब सारे विश्वास टूट जाए, सारे सहारे टूट जाए, एक जगह ऐसी होनी चाहिए जहां उसका भरोसा होना चाहिए। रात को सो जाए तो उसको विश्वास होना, नहीं नहीं चिंता नहीं, सरकार है, उसे विश्वास होना चाहिए। मित्रों, आज स्थिति क्या है? आपको भरोसा है? देश के 60 साल के बाद आप कभी कभी, आपने देखा होगा, आप SMS करते हो किसी को, फिर फोन लगा के पूछते हो, मेरा SMS मिला? क्यों क्यों? मित्रों, पहले हम पूरा भरोसा करते थे, डाकिया आता था तो बड़ा इंतजार करते थे डाकिया आएगा, एक जमाना था। डाकिया आना यानी पूरे मोहल्ले में, गांव में एक अच्छी खबर का माहौल रहता था, यार भाई कोई खबर लेके आया है। आज डाक खाने में आपको डाक डालने की इच्छा होती है? इच्छा क्या, हिम्मत होती है? आपको शक होता है कि मेरी डाक पहुंचेगी कि नहीं पहुंचेगी, तो आप क्या करते हैं? कुरियर का भरोसा ले, सहारा लेते हैं। कल्पना कीजिए मित्रों, ये कुरियर व्यवस्था पनपना, इसको कोई एफिशिएंसी कहता होगा, एक पहलू हो सकता है, लेकिन एट द सेम टाइम आपकी उस पूरी व्यवस्था का प्रति अविश्वास का भी प्रतिबिंब है। मित्र, आपका भरोसा टूट चुका है। आप कहिए मित्रों, गरीब से गरीब आदमी भी आपकी गाड़ी का ड्राइवर, आप उसको जरा पूछ लेना समय मिले तो, उसके बच्चों की पढ़ाई का क्या है? यहां बैठे हुए कईयों के ड्राइवर ऐसे होंगे जिस ड्राइवर ने
कहीं से कर्ज लिया होगा और कर्ज लेकर के अपने बच्चे को अच्छी स्कूल में पढ़ाने के लिए उसने खर्च किया होगा। आप पूछो यार तुम ड्राइवर हो जो भी हो तुम सरकारी स्कूल में क्यों नहीं भेजते हो, तो कहता है नहीं नहीं मुझे उसकी जिंदगी बिगाड़नी नहीं है। मित्रों मैं उदाहरण छोटे दे रहा हूं लेकिन इसको गंभीरता से लेने की आवश्यकता है। सरकार की स्कूल है, सरकार का बजट है, टीचर्स हैं, सब कुछ है, जनता को भरोसा नहीं है, उसको डर लगता है कहीं बच्चा बिगड़ तो नहीं जाएगा। लोग बच्चा बिगड़ने के लिए स्कूल भेजते हैं क्या? और बोले भाई कर्ज किया है प्राइवेट में भेजूंगा कहीं बच्चा बिगड़ तो ना जाएगा। मित्रों ये जो समस्या है, ये जो मनस्थिति है, ये मनस्थिति अपने आप में हमारे देश में गवर्नेंस कैसा हो, सरकार कैसी हो, शासक कैसे हो, उनके सामने सवाल या निशान लगाता है। मैंने एक बार मजाक में कहा था भारत सरकार ने एक पोस्टल स्टैंप निकाला था श्री कृष्ण और अर्जुन वाला, अर्जुन के रथ को श्री कृष्ण चला रहे हैं और कर्मण्य वाधिकारस थे उसका श्लोक लिखा था। तो मैं उसको जब लॉन्चिंग हुआ था तो मैं ऑडियंस में बैठा था, मैं बहुत छोटा था उस समय, देखने गया था पोस्टल स्टैंप वगैरह का कार्यक्रम था। तो बाद में मुझे मजाक सूझी, मैंने कहा देखिए भारत सरकार कितना सच बोलती है। बोले कैसे? मैंने कहा एक पोस्टल स्टैंप लगाओ, डाक में डाक खाने में डाल दो, लेकिन पहुंचेगा उसकी गारंटी नहीं, कर्मण्य वाधिकारस थे। मां फलेशु कदाचित। कभी कभी सरकार भी सच बोल देती है। मित्रों आज हालत कैसी है? आपने जो मेरी उम्र के लोग हैं उन्होंने आज से 40 साल पहले कभी बाजार में शुद्ध घी की दुकान ऐसा बोर्ड पड़ा था? आज मित्रों हालत कैसी है बताइए, उसको लिखना पड़ता है शुद्ध घी की दुकान। मित्रों सार्वजनिक जीवन में डिटोरेशन कैसा आया है? नहीं तो शासन है, कानून है, अशुद्ध घी बेचने का किसी को अधिकार नहीं है, फिर भी उसको लिखना पड़ता है शुद्ध घी की दुकान। मित्रों ये बातें हैं जिसके कारण फिर सोचना शुरू होता है। हाँ यार अच्छा हम लोगों का भी स्वभाव कैसा है? लोकतंत्र में हम कहां खड़े? मैं सरकारों को तो आलोचना करूं तो आपको ताली बजाने का मजा करता है। हम अब मैं थोड़ी आपकी बात करता हूं, मेरी तो बात मैंने बता दी, बुरा नहीं लगेगा ना? का फिर नाराज मत हो जाना, मुझे बहुत काम करने बाकी है। आपका 25 साल पुराना स्कूटर होगा, हॉर्न के सिवाय सब बजता होगा, टायर पे कोई डिजाइन नहीं होगी, नामो निशान नहीं होगा, लेकिन टायर चलता होगा। ऐसा भी घर जो घर से निकलते होंगे आप, कितना बारीकी से सफाई करते हो आप, बराबर घिस घिस करके सफाई करते हो ना? 25 साल पुराना स्कूटर है, हर प्रकार से आवाज आती है, लेकिन जब बस में बैठते हो सरकार की, नई बस रखी हो, नई ब्रांड न्यू, वो 25 साल पुराना टूटा फूटा स्कूटर आपको अपना लगता है, ये बस आपको अपनी नहीं लगती है, सरकारी लगती है।
मित्रों ये भेद खत्म करना चाहिए, वो बस भी आपकी है, सरकार आप है। और लोकतंत्र की इस भावना के अभाव के कारण क्या होता है जी, यहां बैठा हुआ कोई इसमें से बचा हुआ नहीं होगा जो मैं बोल रहा हूं। आपके भी मैं अच्छे से अच्छा ज्योतिष हूं, आपके चेहरे से मैं कहता हूं कि मैं जो कहने वाला हूं वो पुण्य कार्य आप सबने किया है, कोई बाकी नहीं होगा, मैं दावे से कहता हूं। आप बस में बैठे होंगे, 2-3 घंटे की सफर होगी, साथ में कोई मित्र नहीं होगा, खिड़की में देखते देखते थक गए होंगे, फिर क्या किया होगा, सीट के अंदर उंगली डाली होगी और उस फॉर्म को यूं यूं करते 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 2 इंच का उसमें गड्ढा कर दिया होगा। मेरा ज्योतिष सही है ना? क्यों? क्योंकि आपका स्कूटर आपका है, बस सरकार की है। ये जो अंतर है, इस अंतर ने को मिटाने बिना मित्रों सुराज्य नहीं आ सकता है। ये हम सबका है, हमारा अपना है मित्रों। और जिस तरह बिलोंगिंग नेशन का भाव बन जाएगा तब हमारा लोकतंत्र इतना पुख्ता हो जाएगा, हमारा गवर्नेंस अपने आप चलने लग जाएगा मित्रों। और ये बदलाव, ये परिवर्तन लाने की आवश्यकता है मित्रों, और मुझे विश्वास है कि हमने ये करना होगा। आप मित्रों, और जब सरकार पे भरोसा नहीं होता है तो हालत क्या होती है मित्रों, और कौन सरकार ऐसी सरकार पे भरोसा करेगा? आपको याद होगा बाबा रामदेव को 4 मिनिस्टर एयरपोर्ट पे लेने गए थे, कितना भरोसा हुआ होगा उनको। और दूसरे दिन 4 पुलिस वाले उठा के ले गए। आप देखिए मित्रों, अगर सरकार पे भरोसा नहीं होगा तो मित्र मैं नहीं मानता हूं कि आप देखिए ये चिटफंड क्यों चालू हुआ मित्रों, उसका बैंक पर से भरोसा उठ गया, उसको लगा कि बैंक से मुझे जितना रिफंड मिलना चाहिए, जितना मेरी कमाई होनी चाहिए, होगी कि नहीं होगी, शक पैदा हुआ। और उसका परिणाम क्या आया, यार ऐसा करो चीट फंड में डालो, पहचान वाला है वो लाया, वो अपना पड़ोसी का बेटा एजेंट है, चलिए कुछ कमाई ज्यादा हो जाएगी, और आदमी वहां फंस जाता है। मित्रों इस प्रकार की व्यवस्थाएं जो बनती हैं, उन व्यवस्थाओं के कारण अब देखिए आपको ऑपरेशन करवाना है, ऑपरेशन थिएटर में ले गए हैं, सीरियस नेचर का ऑपरेशन है, तो आप पहले आजकल क्या पूछते हैं कि भाई जनरेटर तो है ना, वरना वो ऑपरेशन आधा खोल करके लाइट डूल। मित्रों अगर शासन पे इस प्रकार की दशा हो जाएगी तो मैं नहीं मानता हूं मित्रों, देश सुराज्य का जो सपना देख रहा था वो सुराज्य का सपना देख सकता है। मित्रों शासन की भी मानसिकता देखिए, आज की शासन व्यवस्था में बैठे लोगों को जनता पे ट्रस्ट है क्या? ये बहुत बड़ा, मैं एक ऐसी बात को छेड़ रहा हूं जिस पर सोचने की आवश्यकता है। अगर शासन में बैठे हुए लोगों को जनता के प्रति ट्रस्ट नहीं है, विश्वास नहीं है, तो मित्रों ये कारोबार कभी नहीं चल सकता है। और आज स्थिति ऐसी है कि शासन में बैठे हुए लोगों को
चाहे वो शासक हो या प्रशासक हो, उनको जनता जनार्दन पे विश्वास की जो एकदम अबाधिकता चाहिए उसका अभाव नजर आता है। आप किसी भी इनकम टैक्स वाले को मिलो, वो सब व्यापारियों को चोर समझता है। क्यों? बात सही है ना? क्यों मित्रों? ये मूलभूत बातें हैं। क्यों विश्वास क्यों नहीं? अगर कोई कानून की गलती करता है ठीक है, उसके लिए दंड होना चाहिए, लेकिन सामान्य नागरिक को आप चोर समझ करके उसके साथ व्यवहार करोगे तो मित्रों ये जो डिस्ट्रस्ट है वो कभी भी किसी को पनपने नहीं देता है। मित्रों बात मेरी छोटी छोटी मैं बता रहा हूं, लेकिन ओवरऑल लोकतंत्र के लिए शासक प्रशासक और जनता जनार्दन इनके बीच में किस प्रकार का रिलेशन होना चाहिए वो विधा पिछले 60 साल में डेवलप नहीं हुई है मित्रों। उसको ऐसा ही लगता है सब कानून तोड़ने वाले हैं। आपने देखा होगा कई पार्किंग में आपने स्कूटर पार्क किया है, और कभी आपने कुछ लोग देखे बिना कारण स्कूटर को डंडा मारते हैं, देखा है ना? मैं कभी हैरान हो जाता हूं क्यों ऐसा करते हैं? क्यों? क्योंकि उसको लगता है कि मेरा जो रुतबा है उसका देखने वाले को अनुभूति होनी चाहिए, तो स्कूटर की बात। मित्रों जनता के प्रति ट्रस्ट होना, विश्वास होना, एक गुड गवर्नेंस की पहली शर्त। और दूसरा, जैसे जनता के लिए ट्रस्ट होना चाहिए, विश्वास होना चाहिए, वैसे जो शासन में बैठे हैं उनका मन का भाव कैसा होना चाहिए? महात्मा गांधी जो एक ट्रस्टीशिप के सिद्धांत की बात करते थे, मैं मानता हूं शासक का भी भूमिका उस ट्रस्टीशिप की विभावना से भरी हुई होनी चाहिए। उसको लगता है भाई मैं ट्रस्टी के नाते बैठा हूं यहां, मुझे इस अमानत को संभालना है, संवारना है, और उसको जितनी शक्ति सामर्थ्य देकर के आगे बढ़ा सकता हूं बढ़ाना चाहिए। मैं मालिक नहीं हूं, मुझे इस संपदा को नष्ट करने का अधिकार नहीं है। ये अगर हमारे भीतर भाव नहीं होगा तो मित्रों ये ट्रस्ट और ट्रस्टीशिप, इसकी जुगलबंदी के बिना लोकतंत्र फलदायी नहीं कर सकते हम। और लोकतंत्र को फलदायी करना है तो मिस को इसकी चिंता करनी पड़ेगी। दूसरी बात है मित्रों, लोकतंत्र की पहली शर्त है कि व्यवस्थाएं व्यक्ति आधारित विकसित नहीं होनी चाहिए। हमारे 60 साल की शासन व्यवस्था का एक परिणाम यह आया है कि हमने चीजों को व्यक्ति आधारित बना दिया। एक परिवार इधर उधर हो जाएगा तो देश डूब जाएगा। क्या 120 करोड़ का देश ऐसा है क्या? आप नहीं रहोगे तो कुछ नहीं होगा, ऐसा होता है क्या? और इसलिए मित्रों लोकतंत्र की पहली शर्त होती है आपके हर आइडियाज को इंस्टीट्यूशनलाइज करना चाहिए, हर अच्छी प्रैक्टिसेस को इंस्टीट्यूशनलाइज करना चाहिए, आपने इंस्टीट्यूशंस का नेटवर्क खड़ा करना चाहिए। आप हो या न हो, आप रहो या न रहो, सरकार ये रहे या दूसरी रहे, आज ये चुन करके आए कल दूसरे चुन कर आए, लेकिन इंस्टीट्यूशनल नेटवर्क, इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क, इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म जितना स्ट्रांग होगा उतना शासन व्यवस्था ठीक चलेगी। मित्रों व्यक्ति के बिगड़ने की संभावनाएं रहती है, व्यक्ति के फिसलने की संभावनाएं रहती है, तब बचने का आधार होता है ये मैकेनिज्म, ये इंस्टीट्यूशनलाइज व्यवस्था, ये बचाती है। आप मुझे बताइए, आप घर में तिजोरी पर ताला लगाते हैं, क्यों लगाते हैं भाई? आपने जहां पैसे रखे हैं वहां ताला लगाते क्यों?
क्या चोर के लिए ताला तोड़ना मुश्किल है क्या? वो तो पूरी तिजोरी उठा के ले जाएगा, फिर भी क्यों लगाते हो? मित्रों, आप इसलिए नहीं लगाते हो कि चोर से बचोगे, आप इसलिए लगाते हो कि आपके बेटे की आदत खराब ना हो, घर में बच्चों की आदत खराब ना हो, इसलिए आपने मैकेनिज्म खड़ा किया है, इसलिए आपने ये व्यवस्था को विकसित किया है ताकि बच्चों के संस्कार खराब ना हो, कहीं उसको दोस्तों के कारण 2 रुपया 5 रुपया उठाने का मन कर ना जाए, इसलिए हम करते हैं। चोर से तो कुछ बचना नहीं है भाई, वो तो तिजोरी उठा के ले जाता है। मित्रों, शासन व्यवस्था में भी इंस्टीट्यूशंस का मैं ज्यादा समय ले रहा हूं क्यों? आजकल कोई अच्छी टीवी सीरियल नहीं आ रही है क्या? और इसलिए मैं मानता हूं मित्रों कि हमने जितना इंस्टीट्यूशंस को स्ट्रेंथन करेंगे उतना हमारा लोकतंत्र उपकारक होगा, गवर्नेंस में लोकतंत्र की पूरी विभावना का प्रगतिकरण। लेकिन दुर्भाग्य से 60 साल का अनुभव देखे हमने क्या किया है। दिल्ली में बैठे हुए शासक और जहां भी उनको अवसर मिला है, उन्होंने सबसे पहले काम किया है इंस्टीट्यूशंस को तोड़ना, डिवेल्यूशन करना। अब देखिए, हिंदुस्तान में पंडित नेहरू के जमाने से प्लानिंग कमीशन नाम का एक इंस्टीट्यूशन खड़ा हुआ, उसकी एक सेंटिटी खड़ी हुई, प्लानिंग कमीशन राज्यों के साथ मिल बैठ करके विचार करके अपना राज्य और केंद्र के बीच सेतु बनकर के अपना काम करने की कोशिश करता था। लेकिन जब लोकतंत्र में जिनका भरोसा नहीं होता, उन्होंने क्या किया, उसको बिन उपयोगी ऐसे ही गड्ढे में डालकर रख दिया और बदले में क्या किया, एनएसी का निर्माण किया एडवाइजरी कमिटी के नाम पर, और सारे आर्थिक निर्णय 5 5-स्टार एक्टिविस्ट एनजीओ के द्वारा होने लगे, और फिर एक प्रधानमंत्री दूसरे प्रधानमंत्री को ऑफिशियली बताने लगे कि ये करो, और ऑफिशियल प्रधानमंत्री करने लग गए। रुकावट के लिए खेद है, पहुंचने में बड़ी देर हुई। मित्रों, आप मुझे बताइए, इतनी बड़ी प्लानिंग कमीशन नाम की 60 साल से विकसित हुई इंस्टीट्यूशन को बिल्कुल नाकाम कर दिया, एनएससी बना दी। आप देखिए धारा 356, देश के फेडरल स्ट्रक्चर को सुरक्षित रखना और देश एक दिशा में चले, इसलिए इस धारा का उपयोग होने के बजाय सैकड़ों बार शासनों को नष्ट करने के लिए उस धारा का उपयोग हुआ। सीबीआई, मित्रों मैं तो हैरान हूं किस प्रकार से सीबीआई का दुरुपयोग ये लोग कर सकते हैं। ये मेरे साथ न गुजरी होती मुझे पता ही नहीं चलता कि इतना दुरुपयोग करते हैं। कोई डर नहीं, कोई परवाह नहीं, और दिल्ली में बैठे हुए शासक जो लोकतांत्रिक प्रक्रियाओं से जय और पराजय को झेलने का सामर्थ्य नहीं रखते, वो सीबीआई के सहारे हिंदुस्तान की राजनीतिक शक्तियों को परास्त करने पर लगे हैं। हो सकता है सीबीआई के माध्यम से आज 2-4 लोगों को परेशानी होती होगी, लेकिन सीबीआई का दुरुपयोग करने से आप हिंदुस्तान के लोकतांत्रिक फैब्रिक को तहस नहस कर रहे हो, इस बात को कांग्रेस के मित्र समझते नहीं है। उनका अपना निजी स्वार्थ। इन दिनों तो क्या हुआ, आईबी और सीबीआई आमने सामने, साहब बताइए, सीबीआई आईबी का इंट्रोगेशन कर रहा है, आईबी को पूछ रहा है ये तुम्हारा इन्फॉर्मर कौन है बताओ, वो कहता है मैं नहीं बता सकता हूं, वो कह रही बताओ। मित्रों, कि किसी देश में ऐसा होता है क्या? इंस्टीट्यूशंस को तोड़ना, यही उनका मित्रों काम है। ये किस प्रकार से करते, मुझे याद है हमने वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल इन्वेस्टर समिट किया, लोग इन्वेस्टमेंट के लिए आए, लेकिन चूंकि गुजरात सरकार उनको पसंद नहीं है तो उन्होंने क्या किया, जो लोग हमारे यहां वाइब्रेंट समिट में इन्वेस्ट करने आए उनको भारत सरकार ने इनकम टैक्स की नोटिस भेजी।
इनकम टैक्स की नोटिस कल्पना कर सकते हो, और दूसरी तरफ वो आज चिल्ला रहा है एफडीआई एफडीआई, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं आ रहा है, मैन्युफैक्चरिंग नहीं हो रहा है, स्लो डाउन हो गया है। अगर आप इसी प्रकार के इंस्टीट्यूशन का दुरुपयोग करोगे, इंस्टीट्यूशन को तोड़ते रहोगे, तो मैं नहीं मानता हूं कि कभी भी देश का भला हो सकता है। आपको एक पुरानी घटना याद होगी, 1983 हिंदुस्तान के इलेक्शन, यहां इलेक्शन कमीशन की काफी बातें इसलिए मैं उल्लेख करता हूं। हिंदुस्तान के इलेक्शन कमीशन ने कहा था कि आसाम में चुनाव करने के हालात नहीं है, 1983 में। मित्रों, सुमित्रा गांधी ने इलेक्शन कमीशन की उस बात को नहीं माना, उन्होंने चुनावी राजनीति में फायदा उठाने के लिए आसाम में चुनाव थोप दिया और परिणाम हुआ हिंदुस्तान के आजाद हिंदुस्तान का सबसे बड़ा नेल्ली का हत्याकांड हुआ था, अगर इतिहास किसी को मालूम हो तो। क्यों? आपने इंस्टीट्यूशंस की इज्जत नहीं की, आपने इंस्टीट्यूशन का महत्व ही नहीं समझा। एक इंस्टीट्यूशन आपको कहती है तो आप दूसरे इंस्टीट्यूशन के साथ टकराव करने के लिए लग गए, और उसके कारण मित्रों कितना बड़ा प्रहार हुआ है जिसको आप कर सकते। मित्रों, भारत का संविधान फेडरल स्ट्रक्चर को लेकर के चल रहा है, यहां पर कोई बड़ा भाई कोई छोटा भाई नहीं है, सब मिलकर के, सब राज्य मिलकर के देश को चलाते हैं और देश में एक सुशासन की व्यवस्था खड़ी करने का आकांक्षा के साथ चलते हैं। लेकिन आज जितनी लड़ाई दिल्ली सरकार पाकिस्तान से करती है उससे ज्यादा लड़ाई वो अपने से नापसंद राज्यों के साथ करती है। क्या मित्रों, क्या कोई देश इस प्रकार से चल सकता है? अगर आप फेडरल स्ट्रक्चर के लेटर एंड स्पिरिट से अगर उसका रिस्पेक्ट नहीं करोगे तो हिंदुस्तान की एकता अखंडता को खतरा पैदा होगा। और इसलिए मित्रों, जब हम शासन और लोकतंत्र की बात करते हैं तो इन बातों के महत्व को भी हमको समझना होगा, ये मेरा स्पष्ट मत है। मित्रों, के एक बात और भी है, कभी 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 आपने अच्छा काम हुआ है तो हमारे अफसर क्या बोलते थे कि नहीं नहीं हमें काम करने के लिए बहुत बड़ी अनुकूलता है, कोई पॉलिटिकल इंटरफेरेंस नहीं है। इसका मतलब सब बर्बाद हम ही कर रहे हैं क्या? और आप किसी भी अफसर को मिलिए जी, आराम से अफसर लोग ये बताते हैं कि भाई हम काम कर पाए क्योंकि पॉलिटिकल इंटरफेरेंस नहीं है। मित्रों, मैं समझता हूं इस बात को बहुत गहराई से समझने की आवश्यकता है। वी आर इन ए डेमोक्रेटिक सेटअप, हमने पॉलिटिकल सिस्टम इलेक्टेड बॉडी उसको स्वीकार किया हुआ है, उसको अगर हम इंटरफेरेंस मानेंगे तो हम लोकतंत्र की मूल भावना को ही नहीं समझ पाए हैं। और इसलिए मैं हमेशा कहता हूं कि शासन में जो लोग आते हैं उनका काम है नीतियां बनाना, प्रशासन में जो लोग हैं उनका काम है उसका इंप्लीमेंटेशन करना, लेकिन ये जो झगड़ा है पॉलिटिकल इंटरफेरेंस का, मैं समझता हूं उसको सही अर्थ में राजनेताओं ने भी और ब्यूरोक्रेसी ने भी समझने की आवश्यकता है। मैं इस बात का पक्षकार हूं कि पॉलिटिकल इंटरफेरेंस की जरूरत नहीं है, लेकिन पॉलिटिकल इंटरवेंशन की बहुत जरूरत होती है। आज दिल्ली क्यों चल नहीं रहा है, कारण क्या है? बाबू बैठे हैं। अगर पॉलिटिकल लीडरशिप होती जो धरती से निकल के आई होती तो निर्णय करने की हिम्मत करती मित्रों, पॉलिसी प्रणाली से नहीं होता। और इसलिए मित्रों, इस बारीक एक बारीक भेद रेखा को समझने की आवश्यकता है। और इसलिए मैं कहता हूं पॉलिटिकल इंटरफेरेंस harms the process of good governance, while political intervention catalyzes the process and encourages people's participation. मित्रों, हमें political intervention का culture विकसित करना good governance के लिए आवश्यक है, और जितनी मात्रा में पॉलिटिकल इंटरफेरेंस की जगह पर पॉलिटिकल इंटरवेंशन का हमारा
जितना बढ़ेगा उतना हमारा सारे समाज का विश्वास भी बनेगा, ट्रस्टीशिप का सिद्धांत का भी पालन होगा, निर्णयों का अमलीकरण होगा, सामान्य के आखिरी से आखिरी व्यक्ति को जो लाभ मिलना चाहिए वो लाभ भी मिलेगा। और इसलिए मित्रों, दूसरी बात है मित्रों, कभी कभी लोग कहते हैं कि ब्यूरोक्रेसी काम नहीं करती है। मैं ये मानता हूं कि छोटे मोटे काम नहीं होते होंगे, मैं इसका इनकार नहीं करता हूं, लेकिन अगर लीडरशिप में विजन हो, लीडरशिप में पॉलिटिकल विल हो, तो एक दिशा निर्धारित करते हो और कोई ब्यूरोक्रेट, मैं मुझको मेरे अनुभव से कहता हूं, कोई ब्यूरोक्रेट आपके आड़े नहीं आता है। उसकी क्षमता कम अधिक होगी, लेकिन अगर आपके पास विजन है, आपके पास लीडरशिप क्वालिटी है, आपका स्ट्रेटेजी परफेक्ट है, टाइम बाउंड आप कार्यक्रम करते हैं, तो आप निश्चित रूप से परिणाम ला सकते हैं। और इसलिए ये कहना कि ब्यूरोक्रेसी काम नहीं करती, सरकारी मुलाजिम काम नहीं करते, छोटे मोटे काम की शिकायत मैं समझ सकता हूं, लेकिन कुल मिलाकर के गति देनी है तो एवरी लेवल पर जैसे जैसे लीडरशिप पनपती जाती है वो गुड गवर्नेंस की बहुत बड़ी एसेट बनती है। तो जितना महत्व इंस्टीट्यूशनलाइजेशन का है उतना ही महत्व लीडरशिप क्वालिटी का भी है। जितना महत्व हम लीडरशिप क्वालिटी की ओर देंगे उतना मैं समझता हूं कि लाभ होगा। कभी कभी क्या होता है, जनता और सरकार के बीच खाई पैदा होती है, उस खाई को जितना ज्यादा मिटाएंगे हमको परिणाम मिलता है और आप देखिए उससे लाभ मिलता है। और इसलिए गुड गवर्नेंस के लिए बहुत बड़ी बात होती है कि वो जनता से हमेशा निकट होना चाहिए, सारी निर्णय प्रक्रिया में जनता जनार्दन का होना बहुत जरूरी होता है। अगर हम जनता जनार्दन को छोड़ करके हम फाइव स्टार एक्टिविस्टों के घेरे में रह करके या मीडिया ने कुछ लिख लिया इसके डर से रह करके अगर हम निर्णयों को करते जाएंगे तो हम कभी परिणाम नहीं ला सकते हैं। लेकिन अगर हम एक सुव्यवस्थित रूप से उसका एक मैकेनिज्म अगर डेवलप करें, और उस मैकेनिज्म में मैं कहता हूं कि जनता की भागीदारी अगर बढ़ानी है तो इन्फॉर्म करो, कंसल्ट करो, कंसेंट लो एंड डिसाइड करो। इन अगर चार स्टेजेस पर हम कोई भी निर्णय प्रक्रिया को इस प्रोसेस से निकालते हैं तो आपको परिणाम मिलता है। दूसरी एक बात है मित्रों, सरकार अगर एक मानती है कि हम सारा कर देंगे, जो लोग भागीदार, लोकतंत्र में लोक भागीदारी का महत्व, हर पल आपको लोक भागीदारी करनी चाहिए। हमारे यहां आप देखा सरकार का एक स्वभाव होता है कि कोई निर्णय करते हैं तो बड़ा सीक्रेट रखते हैं, एक डिपार्टमेंट दूसरे डिपार्टमेंट को पता नहीं चलने देता, कभी कभी तो एक चैम्बर में बैठा हुआ दूसरी चैम्बर को भी पता नहीं चलना देता, जैसे कोई बड़ा कुछ मिरेकल करने वाला, और सारे खतरे उसी में होते हैं। हमने गुजरात में साहब अलग कर दिया, हमने कहा आप सब कुछ खोल दो भाई, दरवाजे खोल दो, नो सीक्रेसी। और क्या किया, मान लीजिए हम कोई पॉलिसी ला रहे हैं, पहले क्या करते थे, पॉलिसी लाते थे तो बहुत सीक्रेट रखते थे और अचानक से पॉलिसी आती थी। हमने क्या किया, हम पॉलिसी ड्राफ्ट को ऑनलाइन रखते हैं और लोगों को कहते हैं भाई अब इसमें आपको जो जोड़ना है, तोड़ना है, लिखना है, लिखो। लोगों के विचार आने लगे, सरकारी मुलाजिम की उतनी कोई विधा होती ऐसा नहीं होता है, उसको जो समझ है उसने बेचारे ने बनाया, लेकिन लोग जुड़ते हैं, इंटरेस्टेड ग्रुप जुड़ते हैं, क्रॉस सेक्शन ऑफ सोसाइटी जुड़ती है और उसमें से जो निकलता है उसकी कई गलतियां हमारी दूर हो जाती हैं, कम कमियां दूर हो जाती हैं, कई नई नई चीजें हमको मिलती हैं और उसके बाद जो पॉलिसी बनती है वो पॉलिसी सर्वग्राह्य बनती है, सर्वमान्य बनती है, सर्व स्वीकृत बनती है और हमें उसको इंप्लीमेंट करने में कोई तकलीफ नहीं होती। और इसलिए मित्रों, जनता जनार्दन के साथ जितना हमारा ओपननेस रहता है उतना जरूरी है। दूसरा मित्रों, जन भागीदारी, देखिए जनता पे भरोसा करते हैं तो कितना परिणाम मिलता है। मैं आपको उदाहरण दो, हम 2001 में भयंकर भूकंप आया गुजरात में, गुजरात मौत की चादर ओढ़ के सोया था, हमें रिकंस्ट्रक्शन करना था और दुनिया के अंदर पहली बार गुजरात ने एक नया मॉडल दिया। उस मॉडल में हमने क्या किया, हमने जनता पे भरोसा किया। गांवों में हमने पहले तय किया स्कूल बनानी है,
तो हमने गांव के अंदर स्कूल बनाने की कमेटियां बना दी, गांव के लोगों की बना करके उनको कैसी स्कूल होनी चाहिए उसकी डिजाइन दे दी। उनके जो पुरानी स्कूल थी उसमें क्या रखना क्या नहीं करना उसका निर्णय कर लिया, मटेरियल बैंक बना दिया, और उनको उनके गांव के जो लड़के थे जिनको क्योंकि मैसन्स की बहुत जरूरत थी, उनको लाखों मैसन्स की जरूरत थी, उनकी ट्रेनिंग की, उनको सुपरविजन के नाते सरकारी एक व्यवस्था कर ली, इंजीनियरिंग के स्टूडेंट को ले आए हम कि भाई तुम जरा इन छोटे छोटे कामों का सुपरविजन करो, और हमने जनता को पैसा दिया। मैं आपको बताता हूं क्या अनुभव आया, समय से पहले स्कूलों का बात काम पूरा हुआ, 3 कमरे सोचे थे तो 4 कमरे बनाए, क्वालिटी कोई कह नहीं सकता कि सरकारी क्वालिटी है, वरना तो है सरकारी है। मित्रों उत्तम प्रकार का उन्होंने कंस्ट्रक्शन किया, और इतना ही नहीं ये करने से जो पैसे बच गए, भूकंप पीड़ित लोग थे उनके भी घर टूट गए थे, उसके बावजूद भी बचे हुए पैसे सरकार में जमा करवाए। मित्रों सलाम करें, मित्रों इन, इन, इन जनता जनार्दन को सलाम करें। अगर हम लोकतंत्र में उन पर भरोसा करते हैं तो कैसा काम करके देते हैं इसका उदाहरण है। मित्रों हमारे यहां एनजीओ आए थे सारे काम करने के लिए, कई पते ढेर सारे 5-स्टार एक्टिविस्ट आए, अच्छे एनजीओ आए, डेडिकेटेड एनजीओ, सारी सब प्रकार की दुनिया हमारे यहां थी। एनजीओ को हमारे पास आए, हम मकान बनाना चाहते हैं। ये एनजीओ ने क्या किया, उन्होंने किया हम मकान बनाएंगे, सरकार का जो फंड है हमको दे दो। मित्रों हां सरकार ने क्या किया, हमने एनजीओ को कहा तुम जनता पे भरोसा करो यार, जनता को दो तुमको अच्छा काम करके देंगे। उन्होंने जनता पे भरोसा नहीं किया, हमने सरकार ने जनता पे भरोसा किया, और इसका परिणाम ही आया हजारों लाखों मकान समय से पहले बन गए। मित्रों काम तेजी से चल गया, अभी हमें यूनाइटेड नेशन का अवार्ड मिला है, किस बात के लिए। मित्रों हमने जनता पे भरोसा किया, हमारे यहां जो पानी की डिस्ट्रीब्यूशन की जो व्यवस्था है वो हमने गांव की महिलाओं की पानी समिति बनाई है, और हमने तय किया कि पानी समिति में पुरुष कोई नहीं होगा, क्योंकि पानी का मूल्य क्या होता है वो महिला सबसे ज्यादा जानती है, चर्चा, क्योंकि उसको बेचारी को 3-3 किलोमीटर से पानी उठा करके लाने के दिन उसने देखे हैं, वो उस पानी के मूल्य को बहुत समझती है। और हमने पूरे गुजरात में पानी समितियां बनाई और वास्मो नाम का हमारा एक काम चालू किया, और उसमें पानी वितरित करने का काम बहने करती है, पानी का टैक्स कलेक्शन वो करती है, कहां पर टेक्निकल फॉल्ट आया तो उसका रिपेयरिंग करने का काम भी वो करती है। मित्रों इतना परफेक्ट पानी डिस्ट्रीब्यूशन की सिस्टम को वो चलाती है, यूनाइटेड नेशन ने उसको अवार्ड दिया है, सरकार ने उन पर भरोसा किया। मित्रों लोक भागीदारी लोकतंत्र में जितनी ज्यादा होती है उतना हमको परिणाम मिलता है। मित्रों लोक भागीदारी की ताकत क्या होती है, मैंने अपने मन से एक काम सर पे लिया हुआ है कन्या शिक्षा का, और बड़े मन से मैं सरकार तो चलाता हूं लेकिन ये काम मैं अपने विशेष समय देता हूं। हर वर्ष मैं 13, 14, 15 जून 40-45 डिग्री टेम्परेचर के बीच भी गुजरात के गांवों में जाता हूं, घर घर जाकर के बच्चियों को स्कूल ले जाने का काम करता हूं। मित्रों आमतौर पर कोई मुख्यमंत्री कोई मंत्री किसी गांव में जाएगा तो आप देखना गांव वालों को पता चलेगा कि फलाना मंत्री फलानी तारीख को आने वाला है, फलाना मुख्यमंत्री फलानी तारीख, तो गांव वाले इकट्ठे होते हैं, मेमोरेंडम तैयार करते हैं क्या क्या मांगेंगे। मित्रों मुझे 12 साल हो गए, आपको जानकर के आश्चर्य होगा, मित्रों मैं गांव में जाता हूं कार्यक्रम में जाता हूं मुझे कोई मेमोरेंडम नहीं देता है, लोग मुझे चेक देते हैं। मित्रों आप हैरान होंगे, सरकार टैक्स कलेक्शन के लिए जाए सरकार को लोग टैक्स नहीं देते हैं, मैं एक ऐसा इंसान हूं जिसको लोग चेक देते हैं, मोदी जी आप आए हैं कन्या शिक्षा के लिए मेरी तरफ से इतना। अभी इस बार मैं जून महीने में ये 13, 14, 15 जून में गांव में घूम रहा था लोगों से बच्चियों को शिक्षा के लिए, तो एक सज्जन आए उसने मुझे 51,000 रुपया दिया, 51,000 रुपीज। मैंने उसको पूछा आप क्या करते हो, क्योंकि कोई 51,000 दान देता है तो कुछ अच्छा ही कुछ स्थिति वाला आदमी होगा। मैंने उसको पूछा आप क्या करते हो, मुझे कहता है मैं साहब बस में कंडक्टर हूं।
किसी ने कल्पना की है मित्रों जन भागीदारी की ताकत क्या होती है? एक बस का कंडक्टर ईमानदारी से जब कन्याओं की शिक्षा के लिए पूरा राज्य मेहनत कर रहा है, उसको भी लगता है कि मैं 51,000 रुपए का चेक मुख्यमंत्री आए उनको दूं और ये मेरे रोज के अनुभव है मित्रों। और इसलिए ये ट्रस्ट एंड ट्रस्टीशिप, ये जनभागीदारी, ये जितनी मात्रा में हम बढ़ाएंगे उतनी मात्रा में हम गुड गवर्नेंस को मित्रों आगे बढ़ा सकते हैं। मित्रों कभी कभी मेरे मन में विचार आता है कि महात्मा गांधी ये राम राज्य की बात क्यों करते थे, कि उन्होंने तो देखा नहीं था। लेकिन हमारे देश में जो सेक्युलरिज्म के ठेकेदार है उनका बड़ा प्रॉब्लम है, वो वही चीज समझते हैं जो उनको समझनी हो, वही चीज सुनते हैं जो उनको सुननी हो। एक बार ट्रेन में एक महात्मा जा रहे थे, उसी ट्रेन में एक मौलवी थे, उसी ट्रेन में एक पहलवान था, तीनों ऐसे ट्रेन में सफर कर रहे थे तो बातें चली। तो महात्मा जी ने कहा देखिए ट्रेन चल रही उसमें जो आवाज आ रही है, ट्रेन की आवाज में भी ईश्वर स्मरण हो रहा है। तो मौलवी ने पूछा कैसे, तो बोले मुझे तो सुनाई दे रहा है राम नाम सत्य है, राम नाम सत्य है, राम नाम सत्य, मुझे सुनाई दे रहा है ऐसा। तो बोला मौलवी ने कहा अच्छा, तो मौलवी ने थोड़ा ट्रेन की आवाज में कान लगाए तो उन्होंने कहा नहीं मुझे दूसरा सुनाई देता। तो बोले क्या, हे अल्लाह वाह तेरी कुदरत, ये अल्लाह वाह तेरी कुदरत, ये अल्लाह वाह तेरी। तो पहलवान वहां बैठा था उसने कहा मुझे भी सुनाई देता है। बोले क्या, कर कसरत खा रबड़ी, कस कसरत खा रबड़ी। ट्रेन वही, ट्रेन की आवाज वही, लेकिन एक को एक सुनाई देता है, दूसरे को दूसरा सुनाई देता है, क्योंकि उसके मन का रिसीविंग सेंटर वो होता है। तो मैं ये जो बोल रहा हूं हमारे सेक्युलरिज्म के ठेकेदारों को वही सुनाई देगा जो उन्होंने जिंदगी भर सुनने की आदत डाली है। महात्मा गांधी जो राम राज्य की बात करते थे, सेक्युलरों ने अर्थ किया, वो कहते थे राम का राज्य। महात्मा गांधी ने राम का राज्य नहीं कहा है, महात्मा गांधी ने राम राज्य की बात कही है। और मित्रों गुड गवर्नेंस की बात करते हैं तब मैं कहूंगा मित्रों एक बार इस राम राज्य की कल्पना क्या है उसका अध्ययन करने की मैं आप सबको रिक्वेस्ट करता हूं। गांधी को ये बात कहां से सूझी होगी? और कुछ लोगों को तो लगता है राम राज्य की बात करना मतलब सेक्युलरिज्म खतरे में है, अब सेक्युलरिज्म संकट में आ गया। मित्रों मैं कल देख रहा था, अभी अभी हमारे प्रधानमंत्री जो बातें बोलते हैं, न्यूट्रिशन की बात बोल रहे हैं, चाइल्ड यानी बाल मृत्यु दर की बात बोलते हैं, आईएमआर एमएमआर सब बातें बोलते हैं ना, जो आप पॉपुलर टर्मिनोलॉजी सुनते हो। साहब आप देखिए रामायण में क्या बातें हैं और एक शासन कैसा उसका क्या उदाहरण है। रामायण में लिखा है मित्रों राम राज बैठे त्रैलोका, हर्षित भय गए सब शोका, बैरुन कर काहू सन कोई, राम प्रताप विषमता खोई, राम प्रताप विषमता खोई। मित्रों आज सब कहते हैं कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए, कहते हैं शासन कैसा होना चाहिए। मित्रों इसका मतलब क्या है, ऐसा शासन जिसमें विषमता न हो, ऊंच नीच न हो, गरीब और अमीर के बीच भेद न हो, ऐसा शासन होना चाहिए, ये राम राज्य की कल्पना में लिखा है। अब मुझे बताइए कि ऐसा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? और अगर ऐसा होने जाए उसको राम राज्य कहे तो कोई कॉम्युनल है क्या? इतना ही नहीं मित्रों, उन्होंने एक जगह पे बड़ा मजेदार कहा है, आज जो चर्चा होती नहीं है माल न्यूट्रिशन वगैरह की, दैहिक दैविक भौतिक तापा, राम राज नहीं काहुई व्यापा,
सब नर करे ही परस्पर प्रीति, चल ही स्वधर्म निरत श्रुति नीति। शासन में समाज में ऐसी अवस्था होनी चाहिए कि जनता जनार के बीच परस्पर प्रेम का माहौल हो, एक दूसरे के प्रति दुर्भावना का जेलसी का माहौल नहीं होना चाहिए। आगे उन्होंने कहा चल ही स्वधर्म निरत श्रुति नीति, हरेक को अपने धर्म का पालन, और धर्म का मतलब हमारे यहां ड्यूटी है। शिक्षक धर्म का पालन करो, मातृधर्म का पालन करो, पितृधर्म का पालन करो, रिक्शा ड्राइवर का धर्म का पालन करो, ये हमारे यहां कल्पना है। अगर आप अपने जो जिम्मेवारी है, अपनी जो ड्यूटी है, उसका अगर पालन करोगे तो हरेक के सुख का उसमें गारंटी है, ये रामराज में कहा है। उन्होंने माता मृत्यु दर, शिशु मृत्यु दर के लिए रामराज्य में जो कहा गया है, मित्रों महात्मा गांधी को रामराज्य क्यों पसंद आया था, आज भी हमारे यहां माता मृत्यु की दर की चर्चा होती है। उन्होंने कहा था अल्प मृत्यु नहीं कब नियू पीरा, अल्प मृत्यु नहीं कब नियू पीरा, सब सुंदर सब बिरुज शरीरा, अल्प मृत्यु नहीं कब नियू पीरा, बालकों माताओं के आरोग्य के प्रति चिंता करने वाली शासन व्यवस्था होनी चाहिए और समाज का व्यवस्था आरोग्य प्रद होनी चाहिए। आगे उन्होंने कहा सब सुंदर सब बिरुज शरीरा, सभी निरोगी हो और बलशाली हो और शरीर सुंदर सौस्वस्थ वाला हो, ऐसा समाज की रचना करने का काम शासन का और शासन व्यवस्था का होना चाहिए। ये उन्होंने शिक्षा के संबंध में रामराज में क्या कहा था, मैं सारा ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स का ही बोल रहा हूं, और चीज को हाथ नहीं लगा। एचडीआई जो आज पश्चिम की दुनिया जो एचडीआई की बात करती है, उस एचडीआई की मैं बात आपको समझाना चाहता हूं। रामराज में कहा है सब गुणज्ञ पंडित सब ज्ञानी, सिर्फ हमारे यहां तो अभी क्या कहते हैं भाई, सबको अक्षर ज्ञान दो, पढ़ना लिखना आता है। रामराज में क्या कहा था, सब गुणज्ञ पंडित सब ज्ञानी। शिक्षा पर इतना भार था कि हर नागरिक पंडित बनना चाहिए, वहां तक उसकी शिक्षा होनी चाहिए, नर हो या नारी हो। आप कल्पना कर सकते हो आज जो समाज में सो कॉल्ड ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की चर्चा होती है, उसके जो मूलभूत आधार है वो राम राज्य में पूरी परिभाषा तुलसीदास ने उस जमाने में की हुई है मित्रों। और तभी मुझे लगता है कि महात्मा गांधी के मन में ये जो कल्पना आई थी मित्रों, ये कल्पना का कारण भी यही था और इसी के कारण महात्मा गांधी ने कहा था। मित्रों कुछ बातें हैं जो रिफॉर्म होनी चाहिए गवर्नेंस में, ये मैं आज आग्रह से कहना चाहता हूं। हमारे यहां मैं अब थोड़ा समय लूंगा, चलो ज्यादा ही बोला हूं आज, लेकिन कंटिन्यू मित्रों, आज शासन की व्यवस्था कैसी है, शासन व्यवस्था ऐसी है कि आप कुछ करो और गलती हो जाए तो इसका तो हिसाब मांगा जाता है, लेकिन कुछ न करो तो गलती ध्यान में ही नहीं आती है, तो आपका कोई हिसाब ही नहीं मांगा जाता। देखिए ये एक गुड गवर्नेंस की के सामने कौन सी रुकावट है, उसमें रिफॉर्म करने की आवश्यकता है। और इसलिए मैं कहता हूं इन गवर्नमेंट टूडे There is only accountability of commission, no accountability of omission. We'll have to change this. इतना ही नहीं मित्रों, आजकल क्या होता है, सरकार क्या कर रही है, कानून बनाती है, एक्ट। मैंने बीच में एक दिन कहा था भाई तुम्हारे एक्ट नहीं, हमें एक्शन चाहिए। और इसलिए मित्रों आज जो दिल्ली में सरकार को हम देखते हैं, तो आपने देखा, मैं कहूंगा ये सरकार कैसी है, तो यूपीएस लीगलिस्टिक गवर्नमेंट, यानी उसको दिमाग में यही रहता है कि कानून हो गए तो दुनिया बदल गई। उन्होंने बना दिया सर्व का शिक्षा का कानून तो मतलब सब शिक्षित हो गए, ऐसा नहीं होता भाई। और इसके कारण परिणाम ही आया है आज दिल्ली सरकार के अंदर, उनकी इस टेम्परामेंट का परिणाम ही आया है, यूपीएस लीगलिस्टिक गवर्नमेंट हैज रिड्यूस इटसेल्फ टू ए लेथार्जिक गवर्नमेंट। बाकी डिलीवरी सिस्टम सब लेथार्जिक हो गए, नो रिस्पॉन्सिबिलिटी एट ऑल, ये एक सबसे बड़ा संकट आया है। उसी प्रकार से मित्रों
आज सरकार ने सही किया गलत किया कैसे देखा जाता है कि भाई प्रोसीजर पर ध्यान दिया जाता है कि आपने फलाना टेंडर निकाला था एडवर्टाइजिंग दिया था टेंडर आए थे लोएस्ट निकला था उसको टेंडर मिला था ठीक है कोई गलती नहीं है। मैं समझता हूं मित्रों वी मस्ट शिफ्ट आउट आवर फोकस फ्रॉम प्रोसीड्यूरल ऑडिट टू परफॉर्मेंस ऑडिट। हम सिर्फ प्रोसीजर को देख रहे हैं मित्रों। भाई तुमने टेंडर निकाला सब किया लेकिन ब्रिज जैसा बनाना था वैसा बना के नहीं बना ये कहो पर तुम अपना परफॉर्मेंस ऑडिट होना चाहिए मित्र। प्रोसीजर ऑडिट करके काम पूरा नहीं होगा उसको और एक्सटेंड करने की आवश्यकता है और परफॉर्मेंस ऑडिट होगा तो मैं समझता हूं स्थिति बदलेगी। उसी प्रकार से भाई आपकी सरकार काम करे तो कैसे तो मैं हमने इतना बजट खर्च किया। मैं समझता हूं इस मूलभूत अवधारणा को बदलने की आवश्यकता है और इस मूलभूत एम्फेसिस शुड बी पुट ऑन आउटकम्स रादर देन आउटपुट्स एंड आउटले। आपने क्या खर्च किया उससे बात बनती नहीं है, जो खर्च किया उसे आपने टीचर रखे मकान बनाया तनख्वाह दिया लेकिन बच्चा अगर लिखना पढ़ना नहीं सीखा है तो उस खर्च का क्या मतलब है भाई। और इसलिए आउटकम क्या है, आउटकम है बच्चा शिक्षित हुआ क्या, आउटले क्या है, आउटपुट क्या है, बजट खर्चा कमरा बनाया टीचर रखा वो है। और इसलिए इन मूलभूत परिवर्तन की ओर हम नहीं जाएंगे तो मैं समझता हूं मित्रों जो स्थिति हमको लानी है वो नहीं ला सकते। मित्रों चाणक्य ने कहा है उस बात को हमने समझा है, चाणक्य कहते हैं और मैं समझता हूं इससे हमें पूरा ध्यान में आएगा कि आखिरकार प्रॉस्पेरिटी आती कहां से। चाणक्य ने बहुत अर्थ सुखस्य मूलम धर्म, धर्मस्य मूलम अर्थ, अर्थस्य मूलम राज्य। यानी ये प्रॉस्पेरिटी के मूल में राज्य होता है, गुड गवर्नेंस होता है। और आगे भी उसने कहा राज्य मूलम इंद्रिय जय, इंद्रिय जय से मूलम विनय। आज विनय का कार्यक्रम है ना। तो मित्रों इस ये चाणक्य ने भी ये कहा है और हमारे यहां तो हमारे पूर्वजों ने साहब क्या कल्पना की थी। मार्क्स आया, मार्क्स ने विदर्भ ऑफ द स्टेट की बात कही थी, मार्क्स ने तो बहुत बाद में की लेकिन हमारे पूर्वजों ने वेद काल में कहा था। मैं जानता हूं अरविंद ने भी कहा था मानव महामानव बन सकता है, नहीं बना होगा लेकिन कल्पना गलत नहीं थी। मार्क्स ने कहा था विदर्भ ऑफ द स्टेट उसका कल्पना का रूप अलग होगा लेकिन हमारे पूर्वजों ने जो कहा था गुड गवर्नेंस किस ऊंचाई तक पहुंच सकता है, शासन व्यवस्था किस नई ऊंचाइयों को प्राप्त कर सकता है, जिसको वेद काल में हमारे पूर्वजों ने कहा था न तत्र राजा राजेंद्र न दंडो न दंडिका स्वधर्म नैव धर्मज्ञ ते रक्षन्ति परस्परम। यानी राज्य की जरूरत नहीं होगी, दंड की जरूरत नहीं होगी, सब कुछ सुख शांति से चल सकता है, ऐसी समाज की रचना हो सकती है। इस ऊंचाई तक की कल्पना जिस देश में हुई है वहां आज हमें मांग करनी पड़ रही है कि आजाद हिंदुस्तान में हम सबका हक है और हमको कहना पड़ रहा है, लोकमान्य तिलक को याद करके हमको कहना पड़ता है कि स्वराज्य हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, स्वराज्य हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये स्वराज्य हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है। इस मंत्र को लेकर के आगे बढ़ना, इस बात को लेकर के हम आगे बढ़ेंगे। मुझे विश्वास है मित्रों देश जिस प्रगति की नई ऊंचाइयों को पार करना चाहता है, गुड गवर्नेंस के लिए देश जो तरस रहा है उसको हम प्राप्त कर सकते हैं और ये सभी संभव है। मैंने जो संभावनाएं भरी पड़ी है उसी को लेकर के आपसे विस्तार से बात की है इतने लंबे अरसे तक, आप सबने इतने शांति से मुझे सुना, मैं इस ऑडियंस का बहुत बहुत आभारी हूं और विनय जी ने जिस कार्य के लिए मुझे बुलाया था उसको न्याय देने का मैंने प्रयास किया है। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद सर। मैं आमंत्रित करता हूं रविंद्र साठे जी, हमारे निदेशक जो हैं रामबाबू मालगी प्रबोधिनी के, वो आभार प्रस्ताव प्रस्तुत करेंगे। कृपया सबसे अनुरोध है कि बैठेंगे, कार्यक्रम के पहले वंदे मातरम होने वाला है, कृपया यही रहिए। सबसे पहले मंच पर उपस्थित सभी मान्यवरों के प्रति कृतज्ञता व्यक्त करता हूं।
और यह कार्यक्रम सफल बनाने में काफी कार्यकर्ताओं ने हमें सहयोग दिया है, लेकिन जिनका विशेष उल्लेख करना है उसमें राज पुरोहित जी है, अतुल शाह, अतुल भातखेड़कर, अतुल जोशी, सुजय पत्की, भरत गुर्जर, माधव भंडारी, संजीव पटेल और किरण पैंगटकर, इन सबके विशेष आभार। आप सबके प्रति कृतज्ञता व्यक्त करता हूं। सभी पत्रकार मित्रों के आभार और बीएसई के सभी अधिकारियों के आभार, पुलिस कर्मियों के आभार। अब अदिति जोशी वंदे मातरम कहेगी, उसके पश्चात कार्यक्रम समाप्त होगा और वंदे मातरम के बाद सभी मान्यवर सबसे पहले हॉल के बाहर जाएंगे और बाद में आप सभी ने प्रस्थान करना है, ऐसा आपसे अनुरोध है। सुजलाम सुफलाम मलयज शीतलाम सस्य श्यामलाम मातरम वंदे मातरम शुभ्रज्योत्स्ना पुलकितया सुमित द्रुमदल शोभिनी सुहासिनी सुमधुर भाषिणी सुखदा वरदा मातरम वंदे मातरम कोटि कोटि कंठ कल कल निनाद करले कोटि कोटि भुजय धृत कर करवाले अबला के न माए तबले बहुबल धारिणी नमामि तारिणी रिपुदल वारिणी प्रहरण धारिणी कमला कमल दल विहारिणी वाणी विद्यादायिनी नमामि त्वाम नमामि कमलाम अमलाम अतुलाम सुजलाम सुफलाम श्यामलाम सरलाम सुस्मिताम भूषिताम भरणी मातरम वंदे मातरम वंदे
கேட்க உறுதியில் கொண்டு